at the bottom. Click info to see more details about a contact, like contact info, labels, attachments, and bookings. You can also add tasks and notes like this to help you get to know your contacts and give the best customer service. With quick actions up here, you can instantly create an invoice or price quote and schedule a session. If you have chat installed, this panel will show you which visitors are on your site at any time. You'll also see what page they're on, how long they've been on your site, and where in the world they're visiting from. This helps you give tailored customer service. For example, our visitor's now on the shop page, so let's see what she needs. From down here, you can quickly send products and discount coupons to help you drive sales. You can also save your go-to responses to reply faster and save time. Download the Wix app to your phone to keep the conversation going wherever you are. Start managing all your business communications with Inbox. And check out more products from Ascend by Wix, designed to help you manage and grow your business. In this video, you'll learn how to use Inbox to manage your business communications. To open your Inbox, go to your site dashboard and select Customer Management. Every time a visitor contacts you, performs an action on your site, or buys one of your products or services, you'll see it here. And you can respond from right here at the bottom. Click info to see more details about a contact, like contact info, labels, attachments, and bookings. You can also add tasks and notes like this to help you get to know your contacts and give the best customer service. With quick actions, up here, you can instantly create an invoice or price quote and schedule a session. If you have chat installed, this panel will show you which visitors are on your site at any time. You'll also see what page they're on, how long they've been on your site, and where in the world they're visiting from. This helps you give tailored customer service. For example, our visitor's now on the shop page, so let's see what she needs. From down here, you can quickly send products and discount coupons to help you drive sales. You can also save your go-to responses to reply faster and save time. Download the Wix app to your phone to keep the conversation going wherever you are. Start managing all your business communications with Inbox. And check out more products from Ascend by Wix, designed to help you manage and grow your business. वो एल्गोरिथम रहता ऑटोमेटिक सेटअप हो जाता अब उसको जो है आप किसी वजह से आपका बिजनेस सस्पेंड कर दिया उन्हें आप उसकी गाइडलाइंस को नहीं फॉलो कर रहे तो ऑटोमेटिकली सस्पेंडेड बोल के दिखाता तो उसको कैसे रिकवर करना जो सिस्टम से ऑटोमेटिक हो जाता हज़ारों लाखों डेली रिकॉर्ड्स क्रिएट होते रहते हैं वो ऑटोमेटिक चलते रहते हैं कोई डिस्टर्ब भी नहीं होता लेकिन आपका किसी वजह से ऐसा पेंडिंग हो गया तो आप किसको कॉल कॉन्टैक्ट करेंगे उसके सपोर्ट को जब कॉन्टैक्ट करेंगे तो सपोर्ट फ़ोन करते कोई उठाने वाला नहीं रहता देयर विल बी हंड्रेड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ जो है कॉल्स आते रहते आपको जो है एक प्रियोरिटी सपोर्ट रहती है एक नॉर्मल सपोर्ट रहती है एक पेड की सपोर्ट रहती हर एक की अलग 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 जो है सर्विस रहती तो आप जो है उसको फॉलो करेंगे तो आप मैसेज देंगे मेल देंगे दो तीन तरीके हैं कॉल करेंगे तो मैसेज देंगे यूजुअली तो आपको कई दिनों के बाद रिप्लाई आता आपका नंबर आया था तो उस वक्त तक आपका पेंडिंग ही रहता हो तो आपका स्टेटस नहीं बदलता अगर इवन लिस्ट भी हो गया तो उसमें दिखाता लिस्ट हो जाता लेकिन आपका स्टेटस आप कंप्लेन नहीं करने की वजह से सस्पेंडेड दिखाता रिकॉर्ड तो क्रिएट हो गया अगर सही तरीके से क्रिएट कर दिए वेबसाइट भी क्रिएट हो जाती जितनी इन्फॉर्मेशन आप सबमिट करें वो भी हो जाती तो बस बिजनेसेस में ऐसा होता क्योंकि वो लोग मैच नहीं हो रहा बोल के आपको डिसेबल कर देते या आपके अकाउंट को सस्पेंडेड बोल के बोल देते आपकी जो लिस्टिंग है दैट लिस्टिंग वॉज सस्पेंडेड लेकिन लिस्टिंग फिर भी अवेलेबल रहती ऐसा नहीं कि लिस्टिंग भी डिलीट कर देते
आप उसको फिर करेक्ट कर दिए तो करेक्ट हो जाता, करेक्ट मीन्स वो लोग अपडेट करके आपके अकाउंट को वेरीफाइड बोल के बोल देते। ये ग्रे हेड का मीनिंग बोला था, ग्रे हेड का मिसाल, ग्रे हेड से इसका कोई तल्लुक नहीं है। ये जो है आपके अकाउंट को कैसे सस्पेंड करते, पेनल्टीज देते, ये अपने को कोई काम की चीज़ नहीं है, इसको निकाल दीजिए। ये कोई भी काम की चीज़ नहीं है, आपको किस चीज़ की रिकवरी के लिए यूज़ करना चाह रहे हैं वो आप, कोई उसका कोई लॉजिक ही नहीं है मेरे पास। वो सर बताए थे कि जो है पांडा और दूसरे पीजीएम इस तरह के जो वो रहते, तो सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए जिस तरह से रोबोट चेकअप के लिए अपन चेक मार करते हैं ना, इस तरह का वो है उन्होंने बताया। और ये एवरी टाइम अपडेट करते रहता है, यानी पांडा के थ्रू या पीजीएम, वो तो अभी कर चुके हैं हम लोग मोबाइल फ्रेंडली अपडेट वेबसाइट में, अभी करें ना हम लोग मोबाइल फ्रेंडली। हाउ आप उसको वेबसाइट को जो है यहाँ पर अभी यहीं छे हम लोग मोबाइल फ्रेंडली में छे, ये वेबसाइट को जब अपडेट कर रहे हैं आप यहाँ पर एग्जाम्पल ये वाले था, वेबसाइट अपडेट करते वक्त मैं आपको मोबाइल व्यू दिखाता, मोबाइल व्यू में दिखाने के बाद मैं आपको मोबाइल में कैसे लुक हो रहा वो आपको इसमें साइट दिखाता, तो आप उस हिसाब से अगर क्योंकि रेस्पॉन्सिव साइट है तो अपने आप श्रिंक होके सेट हो जाती है। ये आपका जो है डेस्कटॉप व्यू है, अब अगर इसको जो है मोबाइल के हिसाब से देखिए आप मोबाइल व्यू बोल के देखिए यहाँ पर भी यहाँ पर ये दिख रहा ना, ये डेस्कटॉप का है, ये मोबाइल का है। तो अगर एडिट योर मोबाइल साइट पर क्लिक के आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आप, तो ये मोबाइल में कैसे नज़र आएगी, अभी दिखाए कि ये मोबाइल में इस तरह श्रिंक होके ऐसे नज़र आ रही। ये देखो यहाँ पर आपका आइकॉन है, आइकॉन में जो आइटम डाले हुए हैं आपको सेलेक्टेड वो आ गया, यहाँ पे आपका मेनू आ गया, आप बोलेंगे मेनू नहीं दिख रहा ना सर बोले, तो इसको क्लिक करेंगे मोबाइल में तो नज़र आएगा, यहाँ उसकी फंक्शनैलिटी नहीं दिखती, खाली इस तरह नज़र आएगा। अब मोबाइल में खोल के दिखाया था मैं अपने मोबाइल में, या आप भी खोल के देखते, ये खोलने के बाद मोबाइल में ओपन होता है, यू में देख सकता है। अब ये मोबाइल पर ऐसा लुक होगा इसका, वेबसाइट का इस तरह ये नज़र आएगा, इसके बाद ये कंटेंट है ये नज़र आएगा, ये कंटेंट है ये नज़र आएगा, इसके बाद ये कंटेंट है, सब पूरे लोड होने के लिए टाइम लगेगा स्टेप बाई स्टेप। ये पूरा मोबाइल व्यू है एग्जैक्टली, मोबाइल में ऐसे नज़र आएगा, फिर यहाँ आपका एड्रेस आएगा, फिर यहाँ पे कोई और चीज़ है, ये पूरा जो है यहाँ पर आपका जो है ईमेल लिस्ट है, यहाँ पे ईमेल लिस्ट कैसे क्रिएट होगी आपके पास, अब जो भी लोग आएंगे इसमें ईमेल डालेंगे अपना ज्वाइन बोलो, तो ये ईमेल लिस्ट एक आपके पास एक डेटाबेस है, इसके अंदर उसके अंदर ईमेल लिस्ट बनती रहती, ईमेल लिस्ट डेवलप होती रहती, तो ये आपके इसको आप पर कंसिडर करेंगे एज ए पोटेंशियल लीड्स को आपके वेबसाइट के प्रोडक्ट्स में या कोई चीज़ में इंटरेस्टेड है या आपकी कोई वेबसाइट से रिलेटेड एक्टिविटी में इंटरेस्ट है, तो उनको आप उनका ऑटोमेटिक एक डेटा आपके पास क्रिएट होता है। तो अगर कोई चीज़ आप नया ऑफर देना चाह रहे हैं तो ये लोगों को सेंड करना है, तो वो जो लिस्ट में जो इन्फॉर्मेशन यानी जो जो ईमेल इंटर है उन सबको फिर आप इंगेज कर सकते हैं, उन्होंने एक बार भेज दिए आपको तो आप इसमें उनको एक ऑटो रिप्लाई भेज सकते हैं, कुछ भी एक यानी प्रमोशन की या फिर कोई नई लिस्टिंग की या फिर कोई भी चीज़ वेबसाइट में इंटरेस्टिंग आई, सपोज तो वी आर लॉन्चिंग दिस फ्रॉम नेक्स्ट वीक, या वी आर गिविंग 20% डिस्काउंट ऑन दिस आइटम, वी आर गिविंग 50% डिस्काउंट ऑन दिस काइंड ऑफ सर्विसेज फॉर दिस मंथ, कुछ तो भी एक नया ऑफर, कुछ तो भी यानी कस्टमर को इंगेज करने के लिए, उनको एक्साइट करने के लिए ये चीज़ें आप अडॉप्ट कर सकते हैं। ये करने के बाद में अब ये डेटा अपन कहाँ देख सकते हैं इसका, जैसा वो ईमेल जो बता रहा है नीचे हाँ, फॉर एग्जांपल मेरा अपन डाले ईमेल आईडी कनेक्ट सिराज हाँ, तो कहाँ पे जाके सिर्फ होता अपन डेटाबेस में सेव होता है इसका, आपकी वेबसाइट में जो डेटाबेस लिंक रहता उसमें आपको सेव होता, आपको कैसे एक्सेस करना क्या है पूरी इन्फॉर्मेशन जब आप उस पर काम करेंगे फॉलो करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन बोल के भी इसमें एक ऑप्शन होता है, नोटिफिकेशन पे भी दिखाता है अपनी वेबसाइट में, तो मतलब वो ऑटो अपडेट हो जाता है फिर अपने नोटिफिकेशन आपकी ईमेल आईडी ने वहां पर ऑटो अपडेट हो जाता है, ऑटो अपडेट नोटिफिकेशन बोल के दिखाता है। और बहरहाल उसके लिए आपको जब काम करेंगे उस पे तो वो सब चीज़ें समझ में आएंगी, डेटाबेस में कहाँ जमा हो रहा, उसको कैसे आपको जो है एक्सपोर्ट करेंगे, आप उसको कैसे यूज़ कर सकेंगे, कैसे एक्सपोर्ट करेंगे वो डेटा को, एक्सेल शीट में जो है पूरे जो है फ़ोन नंबर्स भी आ जाते हैं, पूरी जो है डिटेल आपको मिल जाती है। तो ये हो गया, अब इसके बाद कुछ और एक नया ले लो आप, आई विल टेक दैट वन है।
URL डायरेक्शन टेक्निक्स, आपकी जो URL है अभी जो आपका URL है उसको अपन ऑलरेडी यूज़ कर रहे हैं। URL किसको बोलते हैं पहले आपको मालूम होना चाहिए, URL को कैसे डायरेक्ट करते हैं वो बता दिए। सो है आप हर जगह सेम रूल अप्लाई होगा, साइट मैप कैसे जनरेशन करते हैं, आपकी वेबसाइट में जितने पेजेस है उन पेजेस का एक साइट मैप जो है क्रिएट करके सर्च इंजन को सबमिट करें, तो इतने सारे साइट मैप बोले तो आपकी जो वेबसाइट होती है वेबसाइट में आपका शेयरिंग है ना, यस शेयरिंग, आपके वेबसाइट में एग्जांपल यहाँ ले लेंगे, साइट मैप। व्हाट इज साइट मैप? साइट मैप क्या होता है देखिए आप, व्हाट इज साइट मैप, आपकी वेबसाइट में जो पेजेस होंगे देयर विल बी लॉट ऑफ पेजेस, तो इन पूरे पेजेस को आप एक पेज होता है जिसका नाम होता है साइट मैप, उसके नाम से मालूम हो रहा किसका मैप है, वो आपकी जो वेबसाइट है या साइट है उसका मैप है। अब बोलेंगे ये कैसी बात, तो इसमें क्या है उससे रिलेटेड जो पेजेस है पूरे इस तरह लिंक करके दिखाएगा आपको, तो उसका डिफिनेशन लिख लीजिए आप अपनी नोटबुक खोल के, आप बाद में भी घर पे जाके इसको कर सकते हैं। ये सारे टेक्निक्स टर्म्स जो भी आपको समझ में नहीं आ रहे या आपको लग रहा है कि ये जो है बताए थे हमारे को पल्ले नहीं पड़ा था या कवर नहीं भी करे सपोज़, तो आप जिस चीज़ में आप कन्फ्यूज है कि ये चीज़ क्या है उसको टाइप करिए, सवाल कीजिए, क्वेश्चन कीजिए, व्हाट इज़ साइट मैप। साइट मैप गूगल सर्च इंजन सेंट्रलाइज्ड डॉक्यूमेंटेशन, ए साइट मैप इज़ ए फाइल यू प्रोवाइड इंफॉर्मेशन अबाउट द पेजेस इन योर वेबसाइट। अब इसके साथ में दूसरे और कंपोनेंट्स है, एग्जांपल अबाउट पेजेस, अबाउट वीडियोस एंड अदर फाइल्स ऑन योर साइट एंड द रिलेशंस बिटवीन देम। आपकी एक पेज पे एक वीडियो है आपको मिलता पूरा गूगल में, ठीक है। अब यह है व्हाट इज द यूज ऑफ साइट मैप, ए साइट मैप टेल्स गूगल और सर्च इंजन व्हिच पेज एंड फाइल यू थिंक आर इम्पोर्टेंट इन योर साइट एंड ऑल्सो प्रोवाइड वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन अबाउट दीज फाइल्स। For example, when the page was last updated, when a page was last updated, आपका जो वेब पेज है वेब पेज के एंड पे नीचे आप एंटर कर सकते कि ये पेज ये तारीख को ये टाइम पे अपडेट हुआ था, तो इससे पता चलता है कि आपकी वेबसाइट अपडेटेड है या नहीं है। आप दिखाना चाह रहे तो इट्स नॉट नेसेसरी दैट यू वांट टू शो ईच एंड एवरी वन दैट व्हेन दिस वेबसाइट वाज अपडेटेड, तो नेसेसरी नहीं है, तो वो भी रख भी सकते हैं नहीं भी सकते, तो इससे आपको वो पता चलता। अब इसके बाद व्हाट इज साइट मैप, इसका आपको जो है एक शक्ल देखिए यहाँ पे, ये एक पेज है एग्जांपल, ये डार्क है अच्छा नज़र आएगा इसमें, इस पेज व्हाट इज साइट मैप फॉर अ वेबसाइट एंड व्हाट दे डू फॉर SEO, हर चीज़ का ताल्लुक है आपके जो है SEO वेबसाइट की जो है एक्टिविटी है उसके साथ रहेगा। अब ये देखिए होम पेज है यहाँ पे, होम पेज के अंदर ये पैरेंट वन, इसके नीचे सब, अभी जैसे हम लोग क्या करे थे ब्लॉग, ब्लॉग के नीचे फॉरम, हाँ तो ड्रॉप डाउन मेनू में एक दूसरे से लिंक है ये, कहीं भी अगर ये लिंक ब्रेक हो जाएगा तो एक्सेसिबल नहीं होगी, नेविगेट नहीं होगी साइट, तो उसके लिए फिर एक अलग प्रॉब्लम है कि नेविगेशन में आपको जो है ब्रोकन लिंक्स अगर पाए जाते हैं तो उसको करेक्ट कैसे किया जाएगा, हाउ यू गेट दैट रिपोर्ट दैट दिस हाउ मेनी ब्रोकन लिंक्स आर देयर इन योर वेबसाइट, तो उसके लिए फिर टूल्स है, तो सबसे ईजीएस्ट टूल गो वेबमास्टर्स टूल है गूगल का, ये देखिए नीचे वाला गूगल सर्च कौंसिल है, ये टूल आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये सब आपको फ्री ऑफ कॉस्ट गूगल की तरफ से जो आपका जीमेल अकाउंट है उसमें अवेलेबल रहेगा। इसमें आपको आपकी वेबसाइट को पहले सबमिट करना होगा,
उसके बाद में आपको जो है वेरीफाई करना होगा, साइट वेरिफिकेशन। एग्जांपल मैं चार बार पांच बार दिखा चुका मैं इसमें, गूगल सर्च में जाके आपको जो है साइट को कैसे वेरिफिकेशन करेंगे, कैसे साइट सबमिट करेंगे। इसके लिए आपको सबसे मेन टूल जो है आपका अपना डोमेन होना, आपकी वेबसाइट होना, तो आप ये काम प्रैक्टिकली कर सकते हैं। डोमेन के साथ साथ होस्टिंग भी रहना है, होस्टिंग भी रहना ज़रूरी है, क्योंकि ये सारी चीज़ें बेसिक्स है आपको जो है वेबसाइट का काम करने के लिए। अगर आप दूसरे साइट्स में कैसे करते हैं, तो ऑलरेडी जो साइट्स मेरे पास लिस्टिंग है उसके अंदर ले आके आपको दिखा सकता हूँ कि हाउ यू कैन डू दैट। इसके लिए आपको फिर अकाउंट शिफ्ट करना पड़ेगा, यू विल गो इनसाइड होस्टिंग, कुछ काम करना है तो अब उसमें जाके करना पड़ेगा। आपका जो डेटा है वो सर्वर है वहाँ पर ही रहता हूँ, अब कुछ मॉडिफाई खाली ओनली व्यू कर सकते, खाली डोमेन ले लो नंबर फ्री में बढ़ रहा था, ले लिए खाली ले लिए, उसको एक्टिव कराना है तो रिचार्ज कराना है ना सर। हाँ एग्जाम्पल हाँ ईयरली भी ले लो ना, आपको मंथली रिटेल के लिए मंथली भी है ईयरली भी है, वो चीज़ की स्टार्टिंग में आपको ज़रूरत नहीं रहती, लेकिन आपको अगर एक्टिवली बिजनेस करना है तो आपको वो चीज़ करना ज़रूरी है। अभी ये जो हम लोग लिंक करें सर अपने जो वित्तीय साइट को जो है ना अपने डोमेन से लिंक करें ना, अब इसमें जो एक्टिविटीज़ कर रहे हैं तो उसमें भी अपडेट हो जाता ना सर, ऑटोमेटिक हो जाता। अब देखिए मैं इस पर जो मेरा अकाउंट है यहाँ पर जाके दिखा रहा हूँ आपको, ये मेरा सर्च इंजन वेब मास्टर्स टूल है, ठीक है, वेब मास्टर्स टूल। ये वाला स्क्रीन शेयर कर रहा हूँ, ठीक है, ये वेब गूगल सर्च कंसोल, गूगल सर्च कंसोल में चले गए तो आपका जो जीमेल का अकाउंट है उसी से वो लिंक होकर रहेगा। अब इसके अंदर चले गए, देखिए आप यहाँ जाने के बाद में आपको इसमें सारी जो मैट्रिक्स है, व्हाट इज़ सर्च इंजन कंसोल, ये सर्च इंजन कंसोल है गूगल का, ऑलरेडी जो आपका जीमेल का अकाउंट है शायद ना अकाउंट, उसी अकाउंट से लिंक रहता है आप ये जो डोमेन होस्टिंग जो जिससे लिए वो जीमेल अकाउंट उससे दिए और वही है। तो डोमेन होस्टिंग से इसका ताल्लुक नहीं, आपका जीमेल अकाउंट से ताल्लुक है, आपका जीमेल अकाउंट फ्री का है जी हाँ। अब इसमें करना क्या है बोलो तो यहाँ पे साइट को सबमिट करना है। देखिए अब ये पूरा इसका कंट्रोल पैनल है, किसका कंट्रोल पैनल है, गूगल सर्च कंसोल या गूगल वेब मास्टर्स टूल बोल के था इसका नाम पहले, अभी उन्होंने ने इसको डेवलप करके ये नया नाम दे दिया। तो अब इसमें देखिए मेरी एक साइट है एग्जांपल ये, ठीक है, ये साइट है, ये साइट को मैं इसमें सबमिट करा, सपोज सबमिट करने के बाद में ओवरव्यू दिखा रहा, किसका ओवरव्यू है, ये वेबसाइट का है, एड्स मैनेजर वेबसाइट का। इसी तरह आप अपनी वेबसाइट का अगर उसको पूरा सही तरीके से जैसा आपको करना है, डोमेन ले लिए, होस्टिंग ले लिए, उस पर कुछ ट्रैफिक आ रही पेजेस जो है उसको सबमिट करना चाह रहे हैं तो एक बार फर्स्ट टाइम में सबमिट करना पड़ेगा, सबमिट साइट, ठीक है। अब वो साइट है नहीं तो उन्हें इंस्ट्रक्शन करके बोलेगा कि ये साइट अवेलेबल नहीं है, तो आपको अवेलेबल बनाने के लिए उसको जो एक्शन करना है वो एक्शन करना है। जैसे एग्जांपल ये ऑलरेडी साइट है तो इसका ओवरव्यू, इसकी डिटेल यहाँ पे, यानी इससे क्या मालूम होगा आपको, एनालिसिस होगी आपकी वेबसाइट की। इसमें यहाँ पर देखिए अंडरस्टैंड हाउ न्यू कंटेंट्स इज डूइंग सर्च कंसोल इनसाइट, इस पर ओवरव्यू पर क्लिक करेंगे तो वो रिपोर्ट मिलेगी। प्लस दूसरी चीज़ क्या है, ये साइट का परफॉर्मेंस क्या है उसके बारे में दिखाएगा क्या, हाँ ये ग्राफ है तो इसमें ये साइट में दिख रहा कितने थाउजेंड है, 1,015,635 टोटल वेब सर्च क्लिक्स हुए इसके अंदर, ये उसकी रिपोर्ट है, ठीक है। अब इसके बाद और देखना है आपको कवरेज, तो 3 pages विद एरर, इसमें कहाँ पेजेस में एरर है वो पेजेस को बता रहा, अगर वो रिपोर्ट देखना है तो फुल रिपोर्ट बोलेंगे, फुल रिपोर्ट गए तो कहाँ एरर है पेज पे, पेज की डिटेल क्या है वो आपको देगा, तो आप उसको करेक्ट कर सकते हैं।
ठीक है, पेज में कोई मिस्टेक्स, आप कोई ब्रोकन लिंक हो जाता, कोई आप जो है आप इमेज डाल देते और वो इमेज उसमें जो है मैच नहीं होता, तो उस वजह से उन्हें क्या करता, वो लिंक ब्रोकन दिखाता या वो लिंक आपकी उसमें डायरेक्टरी में पोस्ट हुए जैसा दिखता है लेकिन इमेज अवेलेबल नहीं रहता, ऐसा कभी हो सकता साइट्स में, तो वो ब्रोकन लिंक वजह से उन्हें बताता वो एरर है। वो एरर तो आप देखने से मालूम होता है कि आप उसको कैसे करेक्ट कर सकते हैं, क्या एरर है, तो वो रिपोर्ट इसमें देता आपको। अब यहाँ इसके अंदर चले जाएंगे, अब वो एरर को भी यहाँ से ही कर सकते हैं सर, तो फिर अपनी वेबसाइट, आप अपनी वेबसाइट में जाके उसको ठीक करना पड़ता। अच्छा। अब देखिए पेज शो करता है। हाँ जी, उसमें पेज शो करता कौन सी यूआरएल है, वो यूआरएल पे करेक्ट करेंगे आप अपने होस्टिंग में जाके, तो डायरेक्ट उस पेज पे आपको एडिटेबल बनाता हूँ। तो अब इसकी रिपोर्ट में यहाँ पर ये बता रहा है इन्हें, ये रिपोर्ट है इसकी ऑल टाइम, ये पेजेस का रिकॉर्ड है, ओवरव्यू है, साइट व्यू है, पेज व्यू है, कितनी देर जो है विजिटर ठहरा आपकी साइट में, एवरेज जो है कोई 10 मिनट ठहरा, कोई 2 मिनट, कोई 1 मिनट, तो एवरेज 3 मिनट 13 सेकंड के आसपास ठहरा, ये इसका ग्राफ है। न्यू कंटेंट अगर कुछ है तो हाँ एवरेज एक विजिटर हाँ देखिए, एक विजिटर 15 मिनट ठहरा वेबसाइट पे, कोई ब्लॉग पढ़ा, कोई चीज़ देखा, दूसरा आया 1 मिनट में चले गया, तो 15 और एक कितने हो गए 16, तो 2 का एवरेज निकालेंगे तो कितना होगा 8। इसी तरह 1000 15000 विजिटर्स आए, उनकी साइट को वो करके उन्हें उसके एवरेज बता रहा आपको इतने सेकेंड, समझ रहे हाँ एवरेज, तो उस हिसाब से उसको वो दिखाएगा या साइट का प्रीव्यू दिखाएगा। अब इसमें दिखाएगा कि टॉप ट्रैफिक चैनल कौन से हैं आपके पास, डायरेक्ट जो है कितने हज़ार लोग आए, ऑर्गेनिक सर्च से कितने हज़ार लोग आए, कितने 100 लोग आए, रेफरल से कितने आए, गूगल सर्च कंसोल में आपको पेजेस कितने व्यू हुए, पेजेस की टाइमिंग क्या है, क्लिक्स कितने हुए, मोस्ट सर्च क्वेरी कौन सा पेज पे बहुत ज़्यादा लोग देखे, वो पेज पे जाना है तो यहाँ पे क्लिक करेंगे, कितने क्लिक करें उस पर, व्हाट वाज द इंफॉर्मेशन प्रेजेंट इन दैट, ये टॉप 5 रिजल्ट्स में जो इसका ये था, फिर ये था, फिर ये था, फिर ये था, फिर ये था, तो इस तरह करके आपको ऐसे 50 रिकॉर्ड दिखा रहा हूँ आपको, अगर देखना है तो गो फॉर 50 रिकॉर्ड, 10 हो गए, 20 हो गए, 50 हो गए, यहाँ तक 50 रिकॉर्ड बता रहा हूँ, कौन से पेजेस पे गए लोग, ये देखिए ये पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इसमें रहती। अगर आप इसको और इम्प्रूव करना है या इस टाइप का कंटेंट और ऐड करना है तो आपको एक इनसाइट मिलता है, एक आइडिया मिलता है कि ऐसे कंटेंट को लोग प्रेफर करते हैं और इससे ट्रैफिक आती। इसके अलावा और कोई दूसरी चीज़ें हैं तो यहाँ पर दिखाता, सोशल मीडिया के कौन से लिंक इस पर एक्टिव थे, फेसबुक से कितने लोग आए, लिंक्डइन से कितने आए, और हर गेट फुल स्टोरी। अब यहाँ पे इसमें चले जाएंगे तो गूगल एनालिटिक्स क्या चीज़ है, फिर इसमें ले जाएगा आपको, ये क्या था सर्च कंसोल हो गया, अब कहाँ जा रहे हैं आप गूगल एनालिटिक्स में, गूगल एनालिटिक्स में क्या दिखाएगा वो यहाँ पे आ रहा है, व्हाट इस, ये डिफरेंट चीज़ है, ये डिफरेंट चीज़ है। अब गूगल एनालिटिक्स में जाके यहाँ पर उन्हें बता रहा आपके रियल टाइम में कितने विजिटर्स है और ऑडियंस क्या है आपके, उनका एक्विजिशन क्या है, कस्टमर का बिहेवियर क्या है, कस्टमर का कन्वर्जेशन कैसा है, ये सारी डिटेल आपको इसमें मिलेगी। तो ये आप जब भी कर पाएंगे जब आपके अपना काम आगे बढ़ेगा, कुछ वेबसाइट आगे बढ़ेगी और ज़रा पुरानी होगी, ज़रा कंटेंट होगा, फिर आप इंटरेस्ट लेंगे कि नहीं मेरे को ये भी सीखना है। अब इतने जो पूरे आपको कंपोनेंट्स है पूरे ऑल टुगेदर किसी एक में भी आप परफेक्ट नहीं हैं, कोर्स कंप्लीट हो गया आपका यहाँ पे, लेकिन आपको जो जो चीज़ करना है सीखने का तरीका सिखाया है आपको यहाँ पे, लर्निंग टू लर्न, क्या सिखाए, लर्निंग टू लर्न। आपको आप बोले कि पूरा मेरे को सिखा दो बोले तो इट्स नॉट पॉसिबल, मैं चैलेंज कर रहा हूँ आपको, इफ़ यू वांट टू जस्ट मास्टर फेसबुक 6 मंथ भी कोर्स करिए कहीं जाके इंस्टीट्यूट में, या रियल टाइम आप एज ए अप्रेंटिसशिप करिए, यू विल नॉट मास्टर फेसबुक, इतना बड़ा आपको जो है इतने ऑप्शन है उसमें, आप एक एक चीज़ को देखेंगे तो आप बोलेंगे अरे कुछ भी नहीं सीखे हम तो फेसबुक, लेकिन स्टेप बाय स्टेप जाएंगे तो आप आपका जो एम है जो काम करना चाह रहे हैं वो काम आप स्टेप बाय स्टेप करेंगे, ठीक है। तो आप गूगल एनालिटिक्स में आ गए तो यहाँ पर आपको रियल टाइम रिपोर्ट्स मिलेगी, ओवरव्यू मिलेगा,
आपको जो है जो रियल टाइम में कितने विजिटर राइट नाउ अभी कोई नहीं है साइट पे, आप आ जाएंगे तो आप एक ऐड हो जाएंगे। एग्जांपल लोकेशंस मिलेंगे उसके, कहाँ से आ रहे हैं लोग, ट्रैफिक सोर्स मालूम होगा कैसे ट्रैफिक आ रही साइट पे, फिर कंटेंट क्या है आपका वो मिलेगा आपको, कंटेंट की इंफॉर्मेशन, पेजेस में क्या कंटेंट है, इवेंट्स क्या है, कन्वर्सेशंस क्या है, ऑडियंस किसको बोलेंगे, ओवरव्यू क्या है इसका, फिर जो है यूजर्स एक्सप्लोरर में आपको डेमोग्राफिक्स क्या है यूज़र की। ये देखिए यहाँ पर हर सेशन का इन 11 मीटर का देखिए यहाँ पे एवरेज ड्यूरेशन, बाउंस रेट, अगर इससे कुछ रेवेन्यू जनरेट हुआ आपकी वेबसाइट में तो वो रेवेन्यू भी इसमें ऐड करते जाता दिखाता कि यहाँ से ये इससे ये ऐड पे क्लिक करा उन्हें, ये पेज पे था उसका, ये एज है, ये पूरी इसकी स्टैटिक्स और एनालिटिक्स दे रहा आपको, एज कौन सी एज के लोग इसमें आए, कहाँ से आए, इनका जेंडर क्या था, 55% मेल थे, 45% जो है फीमेल थे, एज क्या थी उनकी, जेंडर क्या था, इंटरेस्ट क्या था उनका, जिस चीज़ के क्या चीज़ के इंटरेस्ट है आपकी वेबसाइट में देखने आए थे, क्या उनकी जो है एफिनिटी है मार्केट, इन मार्केट सेगमेंट इसमें क्या उनका जो है इंटरेस्ट है, फिर अदर कैटेगरीज में कुछ और भी चीज़ है तो वो अदर कैटेगरीज के बारे में जो है रियल टाइम स्टैटिक्स है, ये खाली ऐसे ही हवा में नहीं है, वेबसाइट के एनालिसिस करके डेटा आपके वेबसाइट से लेके पूरा आपको ये प्रोवाइड करता। तो ये गूगल वाला आपको फ्री ऑफ कॉस्ट कर रहा है, इसमें डिफरेंट लैंग्वेजेस का भी है, देखिए लैंग्वेजेस कौन से है और कस्टमर का लोकेशन कौन सा था, अब किस लोकेशन से आए कस्टमर, यहाँ से आए, यहाँ से आए, यहाँ से आए, इधर से आए, ये जो है इधर इधर का हिस्सा है, ये इंडिया है, ये वर्ल्ड के कौन से पार्ट से आपको कस्टमर आए, इनका लोकेशन है, फिर इनका बिहेवियर क्या है, कौन सी टेक्नोलॉजी यूज़ करें, बिहेवियर मीन्स कस्टमर की न्यू कस्टमर है या रिटर्निंग कस्टमर, बिहेवियर मतलब आपकी वेबसाइट में कोई ऐसे आ गया तो गलती से ऐसे ही क्लिक कर रहा था आ गया, या फिर बार बार आना चाह रहा कुछ रिटर्निंग कस्टमर, या रिटर्निंग कस्टमर रिटर्निंग जो है इनका बिहेवियर मालूम होगा कस्टमर का, प्लस फ्रीक्वेंसी मालूम होगी कि ये कब कब आता है साइट पे, कौन सी टाइमिंग पे आता है, कितनी देर रुकता है। अगर आपको जो है रिटर्निंग कस्टमर देखेंगे यहाँ पे तो यहाँ पर एनालिसिस करके बता रहा कि कौन से रिटर्निंग कस्टमर है, कितने कस्टमर कब आए यहाँ पे, वन मंथ में क्या इसकी जो है स्टैटिक्स है वो दिखाएगा। 300 जो है इसमें ये 200 यूज़र है, इसमें 100 यूज़र है, इसी तरह फ्रीक्वेंसी एंड रीसेंसी, इसमें से कोई नए हैं कोई पुराने हैं, एंगेजमेंट, ये लोग कुछ एक्टिविटी में एंगेज हुए क्या वेबसाइट के, कितनी देर रुके बताया था ना हमें, ये जो है 0 to 10 seconds कितने लोग रहे, 11 to 30 ले रहे, 31 to 60 seconds 1 minute कितने रहे, इतने लोग जो है टाइम ज़्यादा सेशन था उनका तो वो ज़्यादा देखे, ये कितने पेजेस व्यू हुए, ये पूरा इंगेजमेंट है उनका, एक्टिविटी क्या है साइट में, फिर कौन सी टेक्नोलॉजी और कौन से ब्राउज़र से आपकी वेबसाइट देखे वो लोग, उसकी आपको डिटेल देगा कि इसमें जो ब्राउज़र्स और जो टेक्नोलॉजीज यूज़ हुए प्लेटफॉर्म्स, वहाँ पर सबसे ज़्यादा जो है क्रोम पे यूज़ करे सो लोग हैं, फिर सफारी है, एज है, फायरफॉक्स है, यूसी ब्राउज़र है, मोज़िला कंपैटिबल है, ओपेरा है, सैमसंग है, सफारी, देर आर मैनी ब्राउज़र्स, इसमें नेटवर्क कौन सा यूज़ हुआ उनके पास उसकी डिटेल मिलेगी, कौन सा नेटवर्क है उनके पास, इंटरनेट जो है नॉट सेट कोई इसमें अपन वो नहीं करें, मोबाइल में क्या है, मोबाइल का ओवरव्यू क्या है, मोबाइल में कौन से डिवाइसेस से देखे, डिवाइसेस के नाम भी दिखाता गया, एप्पल आईफोन से कितने लोग देखे, ये डिफरेंट आपको डिवाइसेस दिखाएगा कौन से डिवाइस है ये लोग करें, इसके अलावा और दूसरा कोई क्रॉस डिवाइस है उसकी डिटेल, कस्टम है उसकी डिटेल, यूज़र फ्लो है उसकी डिटेल, एक्विजिशन है इसकी डिटेल, इस तरह का जो है कस्टमर बिहेवियर और जो है डिटेल्स स्टैटिक्स आपको गूगल में भी अवेलेबल रहती। ये गूगल की एनालिटिक्स है, इसको वेब एनालिटिक्स बोलेंगे, और इसके अलावा भी और दूसरी एक और एनालिसिस रहती जो आपके, ये तो गूगल को साइट सबमिट करने के बाद गूगल साइट सबमिशन और गूगल वेब मास्टर टूल के जरिए आरएसओ एनालिटिक्स है, इसके अलावा भी बताया था मैं, आप जो है इसके अंदर जाएंगे डोमेन में
एड्स में लग जाएंगे सपोज अब एड्स, ये तो देख चुके आप, उसकी एनालिटिक्स देखने का कोई मतलब नहीं। इससे पहले दिखाया मैं आपको अपने वेब होस्टिंग की जो एनालिटिक्स है थी, उसकी ज़रूरत नहीं है आपको यहाँ पर। तो ये वेब एनालिटिक्स हो गया। अब इसके बाद क्या था और कोई क्वेश्चन? साइट वेरिफिकेशन में तो आपको जब साइट सबमिट करेंगे उस वक्त में कोड देगा, वो कोड में बताया था कि आपके होम पेज में उस कोड को पेस्ट करना है, जो भी कोड देगा वो, उसके बाद में उसको बोलेंगे साइट वेरिफिकेशन कंप्लीट करो, वो तो आपकी साइट वेरीफाई हो जाती है। ठीक है, तो पहले साइट सबमिट करने के बाद में आपको वो ऑप्शन अवेलेबल रहता है। और ये रिपोर्ट आपको हर महीना भी उन्हें रेगुलरली आपका जो ईमेल अकाउंट है उस पर भी भेजते रहता है कि दिस वॉज द परफॉर्मेंस ऑफ यूर वेबसाइट फॉर द मंथ ऑफ फेब्रवरी मार्च जनवरी, हर महीने के खत्म होने पर भेजता। तो लेटेस्ट जो है उन्हें परफॉर्मेंस भेजा था मेरे को, ये रिसेंट इसकी एक्टिविटी है इसमें। अब दूसरा साइट वेरिफिकेशन हो गया, लोकेशन टारगेटिंग, सर्च परफॉर्मेंस टूल, लिंक एनालिसिस टूल, मैनुअल एक्शन, साइट मैप टूल्स। अब साइट मैप्स वगैरह भी जो भी है, अपन साइट मैप का देख रहे थे, उसके बाद इधर आ गए। तो साइट मैप अगर देखना है आपको तो व्हाट इज़ साइट मैप में, यहाँ जाने के बाद में एक साइट में जो लिंक्स रहते हैं इस तरह के एक दूसरे से इंटरलिंक रहते हो, तो उसकी पूरी एक डायरेक्टरी जो है आपको एक पेज में पूरी वेबसाइट के टोटल पेजेस, इमेजेस, वीडियोस, हर चीज़ एक दूसरे से कैसे इंटरलिंक है, पूरी जाल के जैसा दिखता है। यहाँ पर देखो अभी हाँ, मैं एक दूसरा उसमें बनाया था, देखिए एग्जांपल, ये ऐसा जो एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं। मैं बनाया था एक मैप, साइट मैप के कैसे वो इंटरकनेक्टेड होता ऐसा, जैसे यहाँ पे सामने, यानी इतना आपको ऐसा लगता पूरा वेब के जैसा एक दूसरे से कनेक्टेड है, और कहीं लिंक ब्रोकन है तो वो एरर रहता, उसको कैसे आप रेक्टिफाई कर सकते हैं। एक स्पेसिफिक उस पर क्लिक करेंगे, इमेज डाले, इमेज का लिंक नहीं है सपोर्ट, क्योंकि वो रिसोर्स अवेलेबल नहीं है, तो आपको क्या दिखेगा वहाँ पे? ब्रोकन लिंक दिखेगा। तो उसको कैसे करेक्ट करना, उसकी जगह या तो दूसरा इमेज डाल दो या वही लिंक इमेज को फिर से री इंसर्ट कर दो, आप आ जाते हैं। इस तरह के साइट नहीं, जब पोस्ट करते ना, पोस्ट करते वक्त में वो प्रॉब्लम होता, पोस्ट करे वक्त में आपको इमेज डाल दिए, वो किसी वजह से सेव नहीं हो पाया, वर्डप्रेस में नहीं आया और पब्लिश हो गया, तो डॉक्यूमेंट तो आपका जो पेज है या पोस्ट है वो पब्लिश दिखाएगा, लेकिन उसमें वो इमेज नज़र नहीं आएगा। इमेज नज़र आने के लिए आपको इट शुड बी प्रेजेंट इन योर मीडिया, जो आपका मीडिया है। अब वेबसाइट में जब जाते हैं अपन, उसमें मीडिया भी डालते हैं ना, मीडिया ऐड करते ना, पेज करते हैं, उसी तरह आपका मीडिया जो है अवेलेबल रहना चाहिए। अगर मीडिया अवेलेबल नहीं है और पेज पे वो चीज़ नहीं नज़र आ रही, तो उसका रीज़न ये होता है कि या तो उसका लिंक ब्रोकन हो गया, या फिर उसको सेव होने से पहले आप पब्लिश कर दिए, आप समझे कि वो अपडेट हुआ लेकिन अपडेट नहीं हुआ लेकिन पब्लिश हो गया, तो उस वजह से वो ब्रोकन हो जाता लिंक। तो इस तरह के मिस्टेक्स किसको भी हो सकते हैं, तो उसको कैसे करेक्ट करना वो आपको जो है दिखाता। देखिए एक पेज से इंटरलिंक कितने हैं, अब इस तरह आगे, इस तरह और आगे करते करते तो पूरा एक पूरा वेब बन जाता। और पेज के बाद टॉपिक, हाँ लिंक बिल्डिंग तो आपको इससे पहले कर चुके हैं, ब्लॉग में जो है आपकी वेबसाइट में नहीं होना, वो वेबसाइट में नहीं होना। सर ये पेपर क्लिक एनालिसिस कौन सी, हाँ अभी जो गए थे वही तो था, एनालिसिस रिपोर्ट वही है। एनालिटिक्स की जो है, एनालिटिक्स को जब प्रिंट लेंगे आप, उससे रिपोर्ट पूछेंगे तो वो रिपोर्ट देगा आपको। गूगल सर्च करें भी, फ्रंट पेज पे पहले लाइन पे था, उस पर क्लिक करेंगे तो उसका रिपोर्ट देगा। अभी बताया ना मैं, इसके अंदर जाने के बाद में, हाँ देखिए यहाँ पे ये रिपोर्ट है, फुल रिपोर्ट,
जी हाँ, आप इस पर क्लिक करेंगे तो फुल रिपोर्ट आएगा। इसके अंदर फुल रिपोर्ट में आपको पूरी डिटेल देगा। अब ये रिपोर्ट को एक्सपोर्ट करना है तो यहाँ पे आप एक्सपोर्ट करेंगे तो आपके यहाँ पर इसमें गूगल शीट में होना, एक्सेल में होना, डाउनलोड एसेस क्या करना है आपको उसमें बताएंगे। अब एग्जांपल गूगल शीट में डालेंगे तो गूगल शीट में आ जाता होंगे, इसमें डालेंगे तो इसमें आ जाता। अब इसमें जाने के बाद आपको पूरी डिटेल देख सकते हैं, आपका रिकॉर्ड भी सेव होता है और आपको रिपोर्ट भी भेजता। अब इसमें से कोई लिंक ब्रोकन है सपोज, तो उस लिंक को करेक्ट कर दिए तो वो करेक्ट भी हो जाता। ये पेड टूल्स फॉर मंथ, अब ये मंथली रिपोर्ट जैसे बोला मैं, एवरी मंथ आपको रिपोर्ट भेजता, आपको देखना है तो रिपोर्ट यहाँ है, देखिए सर्च काउंसिल रिपोर्ट फॉर जनवरी, सर्च काउंसिल परफॉर्मेंस। देखिए जनवरी आप कौन सा लास्ट मंथ था, लेटेस्ट अपन मार्च में है, तो फेब्रवरी की रिपोर्ट मेरे को लेटेस्ट आई, देखिए ये लेटेस्ट रिपोर्ट है। कितने दिन हुआ आके इन्हें, थ्री डेज है। तो किस मंथ की रिपोर्ट रहेगी ये, जो गुजर गया। अभी इसमें बोल रहा न्यू, क्लिक टू ट्राई सर्च इंजन कंसोल इनसाइट, आपको क्या चीज़ें और डेवलप करना है, इंप्रूव करना है वो बता रहा। अब ऑलरेडी योर फेब्रवरी परफॉर्मेंस रिपोर्ट ऑन गूगल सर्च, यहाँ पे वेबसाइट का आपको वेब एड्रेस दे रहा, ये वेब एड्रेस दे रहा, यहाँ पर आपको पेजेस विद फर्स्ट इम्प्रेशन एस्टिमेटेड दे रहा, यहाँ पर जो है क्लिक्स 4,960, व्यूज इम्प्रेशंस 1,69,000, पेजेस विद फर्स्ट इम्प्रेशन एस्टिमेटेड 771, योर कंटेंट अचीवमेंट टॉप ग्रोविंग पेजेस कंपेयर टू प्रीवियस मंथ, लास्ट मंथ के मुकाबले में अभी कौन सा टॉप है वो इस पर दिखा रहा है आपको, ये जो है पेज टॉप किया। अब इसको पेज को क्लिक करना है तो आपको पेज की इंफॉर्मेशन मिलती है, इसका नंबर क्या था, फिर उसके बाद में टॉप परफॉर्मिंग पेज, जो टॉप परफॉर्मिंग पेज है वो कौन सा है, उसका जो है नंबर क्या है, इसकी फुल रिपोर्ट क्या है। फुल रिपोर्ट क्लिक करेंगे आपको फुल रिपोर्ट मिलेगी यहाँ पे, ये कंप्लीट रिपोर्ट है पेजेस, हर पेज की पूरी कंप्लीट रिपोर्ट रहेगी। फिर और नीचे क्या चीज़ है आपको, डू यू फाइंड पीपल टॉप ग्रोविंग, ये जो टॉपिक जिसमें डिस्कशन में आए, जिस चीज़ को लोग सर्च कर रहे थे वो ये, लर्न अबाउट योर ऑडियंस, ऑडियंस के बारे में आपको कुछ और जानना है, डेस्कटॉप से कम, सबसे ज़्यादा मोबाइल से और थोड़े से टैब से, टॉप कंट्रीज पाकिस्तान, इंडिया, यूनाइटेड स्टेट, फुल रिपोर्ट में लेंगे तो यहाँ पे फुल रिपोर्ट में कंप्लीट कहाँ कहाँ से आए वो पूरा दिखाएगा कंट्रीज़ का, उसके बाद यूनाइटेड स्टेट्स, अननोन रीजन, नाइजीरिया, अरब अमीरात, सऊदी अरेबिया, मलेशिया, बांग्लादेश एंड मोर, ऐसे नीचे जो भी होते जाएंगे पूरी डिटेल आपको फुल रिपोर्ट में मिलेगी। गूगल सर्च टाइप, कहाँ से लोग सर्च करें, वेब से, इमेजेस कौन से देखे, वीडियोस कौन से देखे, और कीप एक्सप्लोरिंग योर डेटा टू आइडेंटिटी न्यू अपॉर्चुनिटीज, परफॉर्मेंस रिपोर्ट क्या है, इस पर क्लिक करेंगे तो परफॉर्मेंस रिपोर्ट देगा आपको, दिस वॉज दी परफॉर्मेंस रिपोर्ट एग्जाम्पल, ठीक है। ये हर महीना आपको फ्री ऑफ कॉस्ट गूगल की तरफ से सर्च इंजन काउंसिल में आप सबमिट कर दिए बोलो, रिपोर्ट जनरेट होती है, प्लस एनालिटिक्स भी उधर भी मालूम होती है। इसके अलावा भी आपकी अपनी ओन होस्टिंग है तो भी उन्हें भी आपको साइट इनसाइट में और एडवांस टूल में आपको ये बताता है कि कहाँ से आपकी ट्रैफिक आ रही है, कितनी आ रही ट्रैफिक, नंबर्स क्या है, पूरा डेटा उन्हें भी एनालिसिस करके आपको रिपोर्ट रखता भी है, देता भी है, और आप खुद भी जाके जनरेट कर सकते एक्टिविटी देखने के लिए कि कहाँ तक काम आपका इम्प्रूव हुआ या इम्प्रूव नहीं हुआ, कुछ फ़ायदा हो रहा है।
और कौन सा है उसके बाद? पेज टूल फॉर मॉनिटरिंग, कौन से पेज पे? नेक्स्ट पेज पे, वही पेज पे, लास्ट पहले पेज पे, पेज टूल फॉर मॉनिटरिंग। अभी जैसे ये जो टूल है जी, आपको फ्री में है, आपको और थोड़ा सा वेबसाइट के बारे में और मार्केटिंग करना है या और एडवांस लेवल पे जाना है तो हब पोस्ट बोल के है, हब पोस्ट। सिंपल आप जो अल्फाज बोल रहा हूँ ना मैं, पेड टूल फॉर टूल्स फॉर मॉनिटरिंग वेबसाइट, मॉनिटरिंग वेबसाइट एंटर करेंगे, लॉट ऑफ टूल्स आपको अवेलेबल रह जाएंगे। आपका वेबसाइट का स्टेटस मॉनिटर करने के लिए रूल है, इसका प्राइस है, इसका इंटीग्रेशन है, इसको कैसे यूज़ करते हैं वो बताया। उसके बाद दूसरा और एक ये है, ठीक है, उसके बाद बहुत से साइट्स हैं, बेहिसाब साइट्स हैं। इंटरनेट की, डिजिटल मार्केटिंग की दुनिया इतनी बड़ी है कि आप जितना एक्सप्लोर करते जाएंगे आपको उतना ही इसमें इंफॉर्मेशन और मालूम मिलते रहेंगे। हर एक में जाएंगे आप, एक एक करके जो टूल आपको यूजेबल है, जो जो करना चाह रहे हैं आप, उसमें जाके आप अकाउंट खोलेंगे, बिल्ड ट्रस्ट विद इंसिडेंट यहाँ पे शुरुआत करेंगे। ये पूरा आपको जो है कैसे मॉनिटर करना, कैसे आपके अकाउंट को लिंक करना, कैसे इंटीग्रेशन करना, कैसे ये लोग रिपोर्ट जनरेट करते हैं, आपको पूरी इंफॉर्मेशन आपको भेजते रहते हैं। आप उसके हिसाब से जो है आप, अब ये जितने भी एडवांस टूल्स बनेंगे इनको, ये जो है फ्री के नहीं रहते, आपको हर चीज़ आप बिजनेस करे सो वाले ही ले सकते। अब इसका जो है $1500 का एंटरप्रेन्योर पर मंथ अकाउंट है, आपका उतना बिजनेस है तो आप उसको अफोर्ड कर सकते हैं, उसको छोड़ दो वो तो बड़ा है। मिनिमम भी अगर ये भी बोले आपको $30 पर मंथ, तो भी आप इसके लिए भी सोचना पड़ता, अरे अपनी वेबसाइट में इतना बिजनेस है क्या, आपने क्या करना है। तो हब पोस्ट बोल के जो है उसमें भी बेहिसाब जो है इसका यूसेज है। हब कौन सा इसका? अब ये अभी नाम से मालूम है ना, आप जो पूछे कि यहाँ पर पेड टूल्स फॉर वेबसाइट मॉनिटरिंग, अच्छा, वेबसाइट एनालिसिस, वेबसाइट परफॉर्मेंस, कुछ भी बोलो, बात एक ही है। तो इसमें जो है आप इसके अंदर जो है जाके अब इसके अंदर इनबाउंड मार्केटिंग में, अब यहाँ पर जाके आप अपना अकाउंट क्रिएट करते तो आपको सबसे पहले स्टार्टिंग में फ्री में घुसाता होने, उसके बाद ये अपग्रेड करना पड़ता आपको सर्विस लेने के लिए। डीमो दिखाता है एक बार क्या एक्टिविटी करते हैं, कैसा करते हैं यहाँ पर। उसके बाद में जो है आपको स्टार्टर प्राइस जो है $45 पर मंथ है इसका। अब इसमें एडवांस टूल्स रहते, पूरा CRM रहता, आपकी साइट का ऑटोमेशन रहता, तो ये टूल्स ज़रा आप एक्टिविटी वेबसाइट की जब आपकी बढ़ेगी, जब आप एक प्रोफेशनली थोड़ा सा एक्विंटेंस हो जाएंगे कौन सी चीज़ का क्या यूज़ है, तो आप उसमें कर सकते हैं। और इसके लिए आपको हर जगह ये जो भी आपका टूल ले रहे हैं इसकी वजह तो वो ख़ुद आपको ट्रेनिंग देते हैं। आप अगर इसके साथ अकाउंट खोलेंगे तो कैसे आपकी वेबसाइट है आप एक बार उनको एक्सेस दे देंगे, मतलब हमको ये काम करना है, हमारा ये टारगेट है, ये स्ट्रेटजी है, या आप अपने से उन्होंने जो काम करेंगे तो वो क्या काम करेंगे, आप क्यों दे रहे हैं आपको, वो तो बोलने की बात नहीं है ना। सही बात, आपकी एक्टिविटी है, आपकी वेबसाइट की रेवेन्यू है, आपके वेबसाइट को प्रमोट करना है, आपकी वेबसाइट के डिफरेंट बहुत से जो है इंटीग्रेशन है, तो वो सब आपको बताएंगे, ये स्टेप है। ये आपको रिजल्ट भी आपको एंड ऑफ द डे मालूम हो जाएगा कि 1 महीने 2 महीने 6 महीने बताएंगे आपको स्टेप बाय स्टेप के ये से करेंगे आपको, तो बस घंटों मीटिंग करके आपको बताते हैं, आपके उससे एक्सेस करते हैं, बल्कि उन्होंने आपके सिस्टम में आके एडिट करते हैं, ये करो, उसके बाद में आपको परफॉर्मेंस मालूम होता है। अगर आप कंटिन्यू है, कंफर्टेबल है, आपसे उससे बेनिफिट हासिल करें तो आप उनके क्लाइंट और कस्टमर बनते रहे, तो बोलते हैं नो आई कैन नॉट अफोर्ड दिस मच, ठीक है, आने वाले आते जाने वाले जाते, उसमें ऐसा कुछ वो नहीं। तो पेड टूल्स भी जो है
बहुत ही इम्पोर्टेंट रहते हैं, आप उसको कैसे करना क्या है आपको। गूगल ऐड पे पर क्लिक तो एडवर्ड्स में आ जाता है, उसमें कोई बताने की चीज़ नहीं है। एडसेंस और एडवर्ड्स दोनों बता दिए आपको। यूट्यूब का भी जो है हाउ वीडियो मेकिंग और वीडियो एडवांस टूल्स इसमें ही आ गए। ट्विटर मार्केटिंग कैसे करना है, ट्विटर कैसे ऑपरेट करना है वो आ गया। डिस्प्ले एडवर्टाइजमेंट आ गया, री मार्केटिंग आ गया। मार्केटिंग एंड री मार्केटिंग सेम ही है, री मार्केटिंग से उसके नाम से मालूम हो रहा है कि जो मार्केटिंग कर रहे हैं आप द सेम यू हैव टू री मार्केट टू गेट योर गोल्स। जो आपकी गोल अचीव नहीं हो पाए, आप चाह रहे थे ये गोल है मेरा नहीं हुआ, तो फिर री मार्केट करेंगे उसकी न्यू स्ट्रेटजी के साथ आपको प्लानिंग करनी होगी। इसको देखना है डिस्प्ले एड्स कर रहे हैं, डिस्प्ले ऐड का एक ने चार बार देख चुके हैं आप जो है हाउ डिस्प्ले ऐड कैसे आपको जो है आता है। गूगल एडसेंस में जाने पर में डिस्प्ले ऐड क्या चीज़ होता, अभी मैं साइट में मेरे जाके दिखाया था, अभी इन फीड क्या होगा, सर्च में क्या होगा, डिस्प्ले ऐड में कैसे नज़र आएगा, वो सारी चीज़ें आपको जो है गूगल एडसेंस में चले गए तो आपको बताया था मैं। एक नहीं मैं समझता हूँ 10 बार हो चुकी क्लास हो एडसेंस। ऑटोमेटिकली आपका जो गूगल अकाउंट है उसी से वो इंटीग्रेट रहेगा, गूगल का ही प्रोडक्ट है। इसमें जाने के बाद में डिस्प्ले ऐड को बताया था मैं कि वेबसाइट के अंदर जो ये आपका जो है डैशबोर्ड है, डैशबोर्ड में जाने के बाद में यहाँ पर आपको एड्स है, एड्स में एड्स की डिफरेंट कैटेगरीज और टाइप्स बताया था मैं कि यहाँ पर जाने के बाद में आपको जो साइट पे आप रन कर रहे हैं देखिए वो साइट ऑन है, जिस पे रन नहीं कर रहा हूँ मैं उस पे ज़रूरत नहीं है, मेरे को नहीं करना चाह रहा हूँ मैं उस पे ऑफ़ रहता, तो अगर मैं इसको जाके ऑन करूँगा तो इसमें मेरे को उसका कोड डालना होगा पब्लिशर कोड। और वो प्लगइन से कल जाके बताया भी था मैं कि हाउ यू एक्टिवेट योर गूगल एडवर्ड्स इन योर वेबसाइट। सिंपल एक प्लगइन है, प्लगइन डाउनलोड करेंगे, एक सेकंड में प्लगइन डाउनलोड हो जाता, गूगल में जाके यहाँ पे आपका अकाउंट में जो पब्लिशर आईडी है आपका दिखाया था मैं, अब नीचे अकाउंट में जाएंगे तो वहाँ नज़र आएगा। तो अब डिस्प्ले ऐड की बात आ रही थी, तो यहाँ पर ये साइट है, अब इसमें साइट में आपको किस टाइप के एड्स लगाना है वो उसकी बात कर रहे हैं पर ठीक है। यहाँ पर ऐड में जाएंगे, ऐड में जाने के बाद में यहाँ पर आपको ऐड यूनिट के हिसाब से आपको कोड देगा उन्हें। ये देखिए बाय साइट है, गेट योर कोड, कोड लेंगे तो आप यहाँ से ये कोड कहीं भी लगा ले सकते हैं, जर्नल कोड होगा, ये जो है कोड है जर्नल कोड होगा। ये जावास्क्रिप्ट है, ये जावास्क्रिप्ट HTML में जाके आप कंट्रोल सी करके या फिर इसको कॉपी स्नैप करें तो ये भी ऑप्शन है, यहाँ से कॉपी करें तो भी ये हो जाता कॉपी, इसको सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, कॉपी स्नैप बोले तो ये जो अंदर है इसके टेक्स्ट आ जाता। अब आपकी साइट में जाएंगे adsmanager.com या फिर कोई दूसरी साइट ले लो आप, एड्स मैनेजर में जाएंगे क्योंकि एक्टिव उसमें है पर adsmanager.com। अब इसमें अगर लॉगिन है आप तो यहाँ पर इसके अंदर लॉगिन में जा सकते हैं, अदरवाइज ये आपकी एंट्री लेवल है यहाँ पर इसके अंदर जाके आप जो है लॉगिन हो जाएंगे तो आपको कंट्रोल पैनल पूछेगा, कंट्रोल पैनल के लिहाज से यहाँ पर मेरा यूज़र नेम और पासवर्ड डाल के एक्टिव नहीं कहने टर्न ऑन सिंक्रोनाइजेशन यस। ओके लॉगिन, इसके अंदर लॉगिन हो जाएंगे आप। यहाँ जाने के बाद जो कोड कॉपी करे थे वो कोड वेलकम टू मेटामास्क, इसमें जाके आप न्यू पेज क्रिएट करेंगे,
एक न्यू पेज में ये कोड को पेस्ट करेंगे। ये जो है जर्नल कोड का नाम है, समझो आपका एडसेंस एड कोड एड्स कोड एडसेंस जर्नल कोड उस पर भी रहता, ये दिखाने के लिए कर रहा हूँ मैं, वो अपनी जगह काम करता जर्नल कोड। अब यहाँ पर जाके आप इसमें यहाँ जो दिख रहा कस्टम एचटीएमएल सीयू कस्टम एचटीएमएल ऐसे पेस्ट करेंगे तो काम नहीं करेगा। इसके अंदर जाएंगे तो इसका जावास्क्रिप्ट है, इस पर पोस्ट करेंगे यहाँ पे इसको पब्लिश कर देंगे, ये आपका जो है अवेलेबल हो जाएगा। ये इसको पब्लिश कर दिए, अब यहाँ पर उसमें कुछ कंटेंट, हाँ जनरल कोड अभी जो कोड डाले अपन वो रहेगा। अगर यहाँ पे ऐड कुछ कंटेंट नहीं है, नहीं डाल रहा हूँ तो वो उसका चॉइस है। अब इसके बाद दूसरा जो ऐड डालेंगे अपन यहाँ पर, इसके बाद बाय ऐड यूनिट वो तो जनरल हो गया था गेट कोड में, लेट गूगल प्लेस ऐड फॉर यू, तो वो जो कोड डाल दिए उन्हें वहाँ पे ऐड डाल सकता आपको चाहिए तो, क्योंकि आप उसके पब्लिशर हैं तो आपको वो काम ऑटोमेटिक सिस्टम करता। अब यहाँ पर ग्लोबल सेटिंग में देखना है आपको ऐड का साइज़ क्या होना चाहिए, लेट गूगल ऑप्टिमाइज योर साइज ऑन मोबाइल एड्स, मोबाइल ऐड में भी उसको आप अलाउ कर सकते हैं। अब यहाँ पर ऐड यूनिट के हिसाब से डिस्प्ले ऐड है एग्जांपल, तो डिस्प्ले ऐड की जो बात कर रहे थे किस तरह डिस्प्ले ऐड काम करेगा, डिस्प्ले ऐड इस तरह का होता है, यहाँ पर डिस्प्ले होगा, यहाँ पर उसका ये चीज़ आएगी, ठीक है। तो हम यहाँ पर नाम दे सकते हैं उसका, जो भी नाम देंगे इसको वर्टिकल, ये स्क्वायर है, ये स्क्वायर का कोड ऐसे होगा, हॉरिजॉन्टल का कोड ऐसे होगा, खाली पट्टी ये देखिए आप, वर्टिकल का कोड ऐसे होगा ऊपर से नीचे, आया फर्क समझ में? सो दीज आर दी डिफरेंट टाइप्स ऑफ डिस्प्ले एड्स। अगर आप इसको डिस्प्ले एड्स के नाम से सेव करना है तो क्या करेंगे, पहले यहाँ पे इस तरह का लेंगे एग्जाम्पल, इस तरह का ले लेके यहाँ पे आपको क्रिएट बोलेंगे, तो उन्हें क्या बोलेगा, आपको नाम पूछेगा कि आप क्या नाम से ये ऐड को बनाना चाह रहे हैं। तो यहाँ पर इसको लिखना पड़ेगा आपका जो ऐड है रिस्पॉन्सिव ऐड है, फिक्स है, रिस्पॉन्सिव रखना पड़ेगा शुरू में कोई भी, और इससे पहले आपको इसका एक नाम तजवीज़ करना पड़ेगा, यू हैव टू गिव एनी नेम। तो हम इससे पहले हर एक को क्रिएट कर रहे थे, यहाँ पर भी एक नया बनाते हैं, इसका नाम रखेंगे हम डिस्प्ले ऐड, टाइप्स ऑफ डिस्प्ले ऐड रखेंगे, तीनों टाइप डालेंगे हम, टाइप्स ऑफ डिस्प्ले एड्स। एग्जांपल पहले क्या ले रहे हैं आप, डिस्प्ले एड्स, इसको देखेंगे डिस्प्ले ऐड, एड्स डिस्प्ले ऐड, ऐड वन ये कर देखिए, डिस्प्ले एड्स ऐड वन, क्या नाम है इसका, स्क्वायर डिस्प्ले एड्स, इसका नाम रखेंगे स्क्वायर डिस्प्ले एड्स डैश स्क्वायर, इसकी जो शक्ल आ रही है स्क्वायर आएगी, स्क्वायर। अब ये नाम दे देंगे इसको, ये नाम से यहाँ पर उन्हें नया कोड क्रिएट करेगा। अब ये जो कोड क्रिएट करेगा, ये वाला कोड क्रिएट होगा, कॉपी टू स्नैप करेंगे, देन यू विल गो टू योर जनरल कोड्स का ये था। अब इसके बाद में जो है हम जो है यहाँ पर कंसर्ट का क्या नाम लिया उसका अपन, डिस्प्ले एड्स, डिस्प्ले एड्स, डिस्प्ले एड्स स्क्वायर, स्क्वायर एस क्यू स्क्वायर शेप, एस क्यू स्क्वायर एंटर करेंगे, कस्टम एचटीएमएल आगे, कस्टम एचटीएमएल कंट्रोल वी, इसको पेस्ट कर देंगे, पेस्ट करके क्या करेंगे आप पोस्ट कर देंगे, पोस्ट करने के बाद में ये अपडेट कर देंगे तो आपको ये ऐड यहाँ पर डिस्प्ले होना शुरू होगा। अभी यहाँ पे कुछ कंटेंट नहीं डाले उस वजह से नहीं दिखा रहा, लेकिन ये इट विल बी एक्टिव। अब इसकी एग्जांपल कैसे देखना है आप लाइव वेबसाइट में बोले तो,
आप यहाँ पर इसमें चले जाइए, इसके अंदर यहाँ जाने के बाद में आपको ये देखिए वेबसाइट का ये या ये कौन सा है, ये डिस्प्ले ऐड, डिस्प्ले नहीं क्या है ये इसका नाम, व्हाट हॉरिजॉन्टल, पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक जगह लगाया देखो मैंने, दिख रहा आपको, ये एक जना अगर फनल में उतरा तो इसको कितने पैसे मिलते हैं एडिडास वाले को, $66,000 का कोर्स है ये, जरा फनल में उतरा तो उसका है ना मेंशन करा हुआ इसके अंदर, आप जो है पेज में जाइए आपको ये दूसरा ही आएगा, पोस्ट जॉब इन 3 मिनट्स, ये एक अलग आया था ऐड, अगर आपको हिस्ट्री में देखना है तो देख सकते हैं आप उसके ऐड के बारे में, इसके अलावा भी ये एक दो डिस्प्ले होगा हॉरिजॉन्टल, ये देखिए यहाँ पे भी सेम उसी टाइप का है, आप देखिए इधर यहाँ पर देखिए ये था $66,000, उन्हें अपने आप ही दिखा दिया, मैं बोले तो सुन लिया क्या अप्लाई फॉर लीडरशिप ट्रेनिंग एक कोर्स अभी सीधा ही करो ना $66,000 USD to INR 5 लाख 50 लाख क्या रेट से लगाया उन्हें, यूनाइटेड स्टेट डॉलर का जो रेट चल रहा वो रेट से उसको कन्वर्ट कर दिया, अब यूएसडी का क्या रेट है देखो आप, USD INR 75-76 वाला ही करते लीडरशिप, बीजेपी के जितने लीडर हैं पूरे ट्रेड होके आए, सो समृद्धि ईरानी परसों जाके हार्वर्ड से जो है सर्टिफिकेट लाए थे, उसके पास यहाँ का सर्टिफिकेट नहीं यहाँ का नहीं है, हार्वर्ड से ले लेके आए, पैसे दिए ना $66,000 बोले तो उनके पैसों की कमी है क्या उनके पास, तो ये आपको डिफरेंट, ये देखिए साइड में यहाँ पे ये कौन सा है वर्टिकल, एक ही वेबसाइट में अलग अलग, देखिए यहाँ पे भी यहाँ पे भी यही लीडरशिप, हाँ सेट कैसा करते हैं जो आपकी जो साइट पे सेटिस तो कर रहे हैं अपन, खाली कोड डाल दिए ना, जो है मतलब वो फर्स्ट जो स्क्वायर में जैसा आ रहे हैं ना आपको नहीं करना है वो, आप खाली वेबसाइट में एक बार आपका कोड डाल दिए, आपका पब्लिशर कोड उसके पास कहाँ डाल सकते हैं उन्हें वो खुद अपने आप बना लेता, आपको कुछ भी करना नहीं है, फिर पूरी स्टैटिक्स भी वही करता, आपको कुछ भी करना नहीं है, खाली एक बार अलाउ करना है, ये कंटेंट होना है आपके पास, तो वो सब कुछ आ जाता, अब देखिए यहाँ पर भी आ रहा है है ना, तो कंटेंट होना आपके पास तो खुद ब खुद आता है, कितने ऐड है देखो यहाँ पे 1, 2, 3, 4, 5 to 6 यानी ये 6 दिस वन, अभी मेरे पास कुछ रेफरल है, आप बोलते हैं क्या नाम इसका, ई कॉमर्स अफिलिएट मार्केटिंग ऑफर्स है यहाँ पे साइट में मेरे, ऑफर्स में क्लोज़ कर रहा हूँ मैं, ऑफर्स क्लोज करके यहाँ पर देखिए किसका ऐड है ये अमेज़ॉन, इस पर क्लिक करें तो यहाँ पर मैं कहाँ ले जा रहा हूँ, आपकी वेबसाइट से मेरी ट्रैफिक कहाँ ड्राइव करी, अमेज़ॉन पर ड्राइव कर रही, हेलो Who is this?
रिगार्डिंग व्हाट? I'm not interested. Don't talk to me. तो यहाँ पर आपको योर ट्रैफिक योर वेबसाइट इज ड्राइविंग ट्रैफिक टू अमेजोन सो यू बिकम नाउ ए एफिलिएट मार्केटर. ऐसे आपको कुछ भी करना नहीं. इट डिपेंड्स ऑन देखो आपकी वेबसाइट पे जब ट्रैफिक आना शुरू होगी कुछ कंटेंट आप लिखेंगे उस पर तो आप यू कैन अप्लाई फॉर दी एफिलिएट मेंबरशिप गूगल के जो भी प्रोग्राम्स है उसके लिए. अगर वो लोग समझते हैं कि आपकी ट्रैफिक कुछ काम की है कुछ कंटेंट आपके पास यूज़फुल है लोग आएंगे तो आपको अलाउ करेंगे, अदरवाइज सिंपली रिजेक्ट करेंगे. इसलिए कि आपकी वेबसाइट पे ट्रैफिक ही नहीं है तो क्या करेंगे, वो ऐड देखेगा. ट्रैफिक होगी तो ऐड्स देखेगा. तो ये एफिलिएट मार्केटिंग का भी एक आपको मॉडल मालूम हो गया कि हाउ यू ड्राइव. अब इसमें कोई घड़ी खरीदेगा, कोई मोबाइल खरीदेगा, कोई मोबाइल का ढक्कन नहीं खरीदेगा तो आपको क्या मिलेगा, सम शेयर. अगर कोई लैपटॉप ले लेगा कुछ तो मिलेगा ना आपको. तो उस हिसाब से आपको वाइल यू आर स्लीपिंग ये बोल सकता हूँ मैं, यू कैन अर्न मनी. इसके लिए जागते रहना कोई ज़रूरी नहीं है, आप सो रहे भी तो आपका बिजनेस हो रहा है इसमें. इस पर हर प्रोडक्ट का यहाँ पे पॉलिसी रही थी यहाँ पे. अगर आपको मैक्सिमम 10% आप इन्हें देखिए, हर वेबसाइट का हर एक की पॉलिसी अलग होती है. एक वेबसाइट है शादी डॉट कॉम, नाम सुने आप शादी डॉट कॉम, कितने परसेंट देता मालूम है उन्हें? इमेजिन कर सकते कोई 60%. अगर 1,000 रुपये कोई आके उसकी वेबसाइट में मेंबरशिप लिए 600 रुपये आपके 400 रुपये उसके बाद का वो ले लेंगे. तो इस तरह जो है डिफरेंट सर्विसेज के डिफरेंट वो रहेंगे. अब क्लिक फाइनल का नाम बताया था मैं आपको इससे पहले, नहीं बताया? बताया मैं आप लोगों को. हाँ तो क्लिक फाइनल पे आपको एक बार जाएंगे तो आपको एक साइनअप पे आपको $50 दे रहा है. यानी साइनअप मीन्स न्यू कस्टमर टू हिम, उसके बाद उसका बिजनेस है, उसमें से आपको शेयर नहीं मिलेगा. एक साइनअप मीन्स आपका गूगल अकाउंट नहीं है या गूगल में साइनअप कर रहे हैं. अगर मेरी साइट से गए आप तो मेरे को $50 देगा वो. एग्जाम्पल समझने के लिए रेफरल. तो रेफरल मार्केट अफिलिएट मार्केट. अब इसके अंदर बात बिजनेस के ऊपर भी देते. बिजनेस के अंदर अब इसके पास कोई एक आदमी गया साइनअप करा, नहीं करे तो ख़त्म. आपको जो शेयर मिलना था मिल गया, उसको जो प्रॉफिट होना था हो गया. उसके बाद कंटिन्यू करेगा उन्हें तो भी उसमें भी आपको परसेंटेज देगा. डिफरेंट पैकेजेस रहते हैं उसके अंदर. आप एक बार खोज करेंगे आप उसके अंदर इंटर होंगे तो ये सिर्फ एडवांस टूल्स है जिनको ज़रूरत है वही लोग लेते हैं और वही उसको यूटिलाइज भी करते. तो यहाँ पर जो है आपको एक अफिलिएट मार्केटिंग होगी उसकी. अब आपको जो है बिटकॉइन ख़रीदना है तो मेरे अकाउंट से गए आप यहाँ से तो आप जो है बिटकॉइन जब भी ख़रीदेंगे तो मेरे को साइनअप के पैसे देगा वो. ये मेरी वेबसाइट से जा रहे हैं आप. ये देखिए कॉइन स्विच है, इस पर चाहेंगे तो आप इससे भी मेरा रेफरल है, इससे भी जो है आपको कॉइन स्विच कुबेर के नाम से है. यू कैन परचेज बिटकॉइंस का कुछ हिस्सा. अभी तो महंगे हो गए बिटकॉइंस. यू कैन नॉट परचेज फुल बिटकॉइन, बहुत ही रिस्की हो गया है नाउ. और जो है आप जो है इसमें भी जा सकते होम पेज पे. होम पेज पे जाने के बाद में यहाँ पे टॉप पे लगा मैं, आपको डोमेन ख़रीदना है या फिर वेब होस्टिंग वगैरह ख़रीदना है तो यहाँ पर जो है मेरा इसका रेफरल है name.com का. उस पे से भी जाएंगे तो आपको मुझे वो रेफरल पे देगा. name.com में जाएंगे आप. name.com मैंने लिंक लगाया शायद ये. आप इस पे से क्लिक करेंगे तो आपको कोड रहेगा ये. यहाँ पे ये मेरा कोड है देखिए. इस पे क्लिक करेंगे कहाँ ले जाएगा, name.com में ले जाएगा.
अब यहाँ से डोमेन खरीदेंगे, होस्टिंग खरीदेंगे, वॉट एवर यू परचेज, यहाँ पे इसका प्राइस है, यहाँ पे आपको डिटेल मालूम होगा। देखिए पैकेज है इसका जो स्टार्टिंग पैकेज है वो ये है, पांच पैकेजेस है इसके पास प्लस माइनस ये वाला 786 से शुरू कर रहा। देखो मैंने पैकेज देखो 786 से शुरू कर रहा होगा, फाइव पैकेजेस है। हर एक का एक देखिए, हर एक क्या करता, एक चीज़ में सस्ता देके दूसरे में एडजस्ट करता। ऑलमोस्ट सबकी सर्विस सेम है, गोडैडी में भी आप जाएंगे तो कोई चीज़ सस्ती देके दूसरे में उसको एडजस्ट करता, एवरेज वही निकालता हूँ। आप register.com बोल के और एक है, देखिए इसका पैकेज है बिगिनर 196 रुपीस से शुरू हुई है, बहुत कम से ही शुरू है। अब आपको जो है register.com बोल के एक है, सबसे पहले मैं इससे लिया था register.com, सबसे कॉस्टली है, नेटवर्क सॉल्यूशंस पर के है उससे और कॉस्टली है। हाँ डिफरेंट डिफरेंट रहते, हर एक का, हर डोमेन का अलग रहता, होस्टिंग का अलग रहता। अब यहाँ पे डोमेन सर्विसेज, बिल्ड योर ओन वेबसाइट, ईमेल सॉल्यूशंस, ईमेल के भी पैसे ले रहे आजकल लोग, हर ईमेल के पैसे ले रहे। अब देखो अभी register.com का एक ईमेल खरी ओवर 3 मिलियन स्मॉल बिजनेस रिलाई ऑन डेज register.com 3 मिलियन यानी वन ऑफ द बिगेस्ट है। क्या बोल रहे थे, एक होस्टिंग जो है ना कितने डोमेन को, एक होस्टिंग एक डोमेन को अलाउ करता होने, तो सब डोमेन उसमें आप जितने चाहे क्रिएट कर सकते हो, बस अनलिमिटेड अलाउ करते हैं, बस लिमिटेड करते हैं। और सर ये फ्री, इसका ये होस्टिंग सब डोमेन फ्री, 1 ईयर वन ईयर इसका रिन्यू करना एवरी हर एक को, हर एक को मंथली नहीं देना, ईयरली रहता डोमेन का, ईयरली रहता होस्टिंग का, मंथली होस्टिंग का चाहे तो मंथली चाहे तो ईयरली। मंथली इसलिए रखता हूँ कि आपको दिखाने को पैसे कम दिखना बल्कि बल्क में लिए तो वही मैं साल का ले लेंगे तो आपको थोड़ा सा और कम करेगा, इसलिए कि आपको इकट्ठे पूरे 12 महीने के मिल जा रहे, बीच में मिस होने का, खो जाने का चांस नहीं रहता, एक साल के तो पैसे वसूल हो जाते हैं। और कुछ हो गया इसके आगे, PPC हो गया, गूगल एड्स हो गया, YouTube का उससे पहले आपको बता चुके हैं हाउ यू अपलोड, ट्विटर मार्केटिंग में आपको ट्विटर में बताया था हाउ डू यू लॉग इन टू योर ट्विटर और जाके उसमें जो है आप कैसे मार्केटिंग करेंगे दिखाया था ना मैं पानी। और कुछ है बैठो बैठो आराम से बैठो, पहले रीड कर लेंगे कोई चीज़ और बाकी है तो, क्योंकि आज टाइम पे ख़त्म करना है अपने को, दूसरी एक्टिविटी है मेरी। फेसबुक मार्केटिंग भी उसी तरह है, ट्विटर मोबाइल मार्केटिंग में आपको, मोबाइल में आपको डिफरेंट ऐप्स यूज़ करके सॉफ्टवेयर बेस्ड एक रहता है इसमें आपका, व्हाट्सएप से जिस तरह की मार्केटिंग होती उस तरह का SMS मार्केटिंग होती, वो जो है आपको अब जब भी सर्विस शुरू करना है, जब भी प्रमोट करना है, इसका एक सर्वर बनाते, वो सर्वर से आपके SMS कनेक्ट करते हो, कितने थाउजेंड आपको SMS चाहिए वो सर्विस आपको प्रोवाइड करते। आपको शुरू में अगर करवाना है तो आपको पूरा डेटाबेस होना चाहिए, या फिर खाली ऐसे ही हवा में मारना है तो ऐसे हवा में SMS डाल देते किसको तो भी ड्राइवर हो जाता, लेकिन आपको फ़ायदा हासिल नहीं होता किसको, SMS किसको भी चले जाता, वो जो है किसी नंबर से नहीं जाता कि चलो भाई एक वर्चुअल नंबर रहता, डाले सवाल अगर उसको ब्लॉक भी करा तो वो नंबर एग्जिस्ट करता ही नहीं। वो इसमें दो टाइप के रहते, सेम तरीके से व्हाट्सएप मार्केटिंग भी काम कर रही। व्हाट्सएप मार्केटिंग में भी एक जो है पोर्टल बेस है, एक जो है आपकी सॉफ्टवेयर बेस है, एक सॉफ्टवेयर होता आप वो इंस्टॉल करने के बाद में आप व्हाट्सएप मार्केटिंग सॉफ्टवेयर बोले तो आपको यहाँ पे अवेलेबल रहता व्हाट्सएप मार्केटिंग सॉफ्टवेयर। ऑर्गेनिक नहीं, आप ऑर्गेनिक जो करते हैं
ऑर्गेनिक आप अपने से दो चार अपने जो 100-200 आपके कॉन्ट्रैक्ट है उसको कर ले सकते हैं, लेकिन आपको बिजनेस मार्केटिंग करना है तो इसमें आपको यहाँ पर एक सॉफ्टवेयर होता है, ऐसे बहुत से हैं, एक नहीं, इसमें जाने के बाद में B2B बिजनेस टू कस्टमर, B2C, B2B, यहाँ पर आपको जो है एक बार साइन अप करना होता है, उसकी कॉस्ट देना पड़ता है आपको, उसके बाद में आपको पूरा एक जो है वर्ड डॉक्यूमेंट में या आपके जो है नोट रन होगा या आप किसी के लिए रन करोगे तब भी कर सकते हो। किसका मतलब नहीं समझा मैं, जैसे अपन इससे पहले वो देख रहे थे तो मैं बता रहा था अपने लेने से पहले डेमो, तो इसका वीडियो डेमो है, यहाँ पर आप जाके देख सकते हैं, इसमें रिक्वेस्ट डेमो बोले तो आपको रिक्वेस्ट करेगा, डेमो देखना है तो आपको रिक्वेस्ट है डेमो बोल तो आपको प्रोसेस भेजेगा, आप उसको फुलफिल करेंगे तो आपको वीडियो भेजेगा, आपको डेमो दिखाएगा कि हाउ इट फंक्शंस, आपको जो है ड्रैग एंड ड्रॉप है, कुछ भी नहीं, आप यहाँ से इंपोर्ट कर सकते हैं या पूरे इसको सेलेक्ट करके नोटपैड में जो भी आपके फाइल में जो भी आपके मोबाइल से उसमें कैसे डालेंगे, आप उसको कनेक्ट करना होगा, नंबर डालेंगे तो कनेक्ट बोल के यहाँ पे ऑप्शन देता, ये मोबाइल आपका उसको कनेक्ट हो जाएगा, जिस तरह अपन मोबाइल वेब में लॉग इन होते हैं जी, उसके बाद में आपके पूरे ग्रुप्स आ जाएगा, पूरे ग्रुप्स जी जितने आपके ग्रुप है पूरे नज़र आएंगे, उसमें से कौन सा नंबर आप लेना चाह रहे हैं या पूरे ग्रुप एक एक ग्रुप का नंबर लेना चाह रहे हैं, तो आपके पास 100 ग्रुप है एग्जाम्पल, 100 ग्रुप में हर ग्रुप में एक एवरेज 100 से 200 नंबर है, तो ऑलमोस्ट कितने आ जाएंगे 100 ग्रुप के, 1000 नंबर आ जाएंगे, 1000 नंबर है, 10,000 नंबर है, 1,00,000 नंबर है, उनको पूरों को जाके सेलेक्ट करेंगे इधर के उसमें, उसके बाद में कंट्रोल सी करेंगे, उसमें जाके कंट्रोल में करेंगे, और जो मैसेज देना है यहाँ पर टाइप कर देंगे, जो मैसेज है मैसेज क्या होगा यहाँ पर टाइप करेंगे, टाइप कर देंगे, फिर वो मैसेज को आप सेंड बोलेंगे, तो जितने को आप सेलेक्ट करे हुए थे सबको मैसेज एक ही उसमें सेंड होएगा, जैसे मेरे पास दो दिन पहले हम लोग वहाँ पे टेस्ट करे थे व्हाट्सएप से जो मैसेज भेजने का तरीका है प्रैक्टिकल्स, उसमें डाल के स्पैम बोल दो उसको ब्लॉक, ये व्हाट्सएप है, ये सॉफ्टवेयर से, ये सॉफ्टवेयर से भेजे थे ये मैसेज, पेड 1500 के आसपास आपको कॉस्ट करते हो लोग, सेम अलग चाहे तो अलग भी कर सकते हैं, लेकिन यूजुअली एक से ही करना चाहिए, ज़्यादा आपको एक रखे तो एक ही अकाउंट से आप हर चीज़ को वो कर सकते हो, वरना हर बार लॉग आउट करो, लॉगिन करो, लॉग आउट करो, लॉगिन करो, परेशानी होगी। सॉफ्टवेयर से भेजे थे देखो दो दिन पहले, सॉफ्टवेयर में नंबर डाल के ये सॉफ्टवेयर से मैसेज व्हाट्सएप पे मैसेज भेजे, तो लिस्ट में से किसी को एक बार आया, किसी को नहीं आया, नहीं आया सो रेड हो जाता, आया सो ग्रीन हो जाता, उसके बाद कुछ बजे हम लोगों को नहीं आया वो तो
और एक बार फिर रन करें, 750 को एक रन करें, नहीं आया कोई बोले तो 752 को एक रन करें। तो मेरे को दो बार भी आ गया, पहली बार भी आया था, दूसरी बार भी आया। तो इस तरह करके अपने नंबर उसमें बताया ना भाई, कॉपी करके आप पेश कर लेंगे उसमें, जित 50 है 100 है, लेकिन इसमें दो है बोला, एक जो है सॉफ्टवेयर बेस है, एक जो है पोर्टल बेस है। पोर्टल बेस में क्या होता है, आपका ये नंबर जाता है जिससे आपको मैसेज कर रहे, अगर उन्हें आपको ब्लॉक कर दिया या व्हाट्सएप को रिपोर्ट कर दिया तो आप इस पर व्हाट्सएप नहीं चला सकते, फिर ब्लॉक कर देगा। तो यूजुअली जो है उसमें रिपोर्ट कर देंगे और व्हाट्सएप आपका नंबर, कोई लोग बड़े सजेस्ट कर रहे हैं ब्लॉक, आप जो है अनवांटेड मेल भेज दें तो ये नंबर पे ईमेल आपका व्हाट्सएप चलेगा ही नहीं पर। अच्छा, व्हाट्सएप बेकार हो जाएगा आपका, वो नंबर कभी भी इंस्टॉल करने भी जाएंगे तो सस्पेंडेड बोल के होगा। तो उसमें क्या है, सॉफ्टवेयर बेस में क्या होता, आपको एक वर्चुअल नंबर क्रिएट होता, उससे जनरेट होता, वो नंबर का काम ख़त्म भी हो जाता, फिर उसकी ज़रूरत नहीं। फिर नेक्स्ट टाइम में तो हम लोग पहला टेस्ट रन करें परसों, तो 750 को एक रन करें तो सब में से वहाँ जीत के थे नंबर, किसी के गए किसी के नहीं गए। अच्छा, तो जो नहीं जाते वो लाल दिखाता, किसी वजह से टेक्निकल वो सपोर्ट नहीं करता या कोई भी रीज़न हो सकता, तो उसके बाद फिर और एक बार रन करेंगे क्यों नहीं गया बोल के, फिर दूसरी बार रन करें तो पहली बार भी आया मेरे को 750 को, 752 को, जिनको नहीं मिला था उनको सबको मिल गया। अच्छा, तो जिनको मिल गया उनको फिर डबल रिपीट भी हो गया। अच्छा, तो ऐसे आप ब्लॉक हो गए तो फिर आप नहीं, गलती से भी होगा तो ब्लॉक हो जाता, रिपीटेड कर रहे हैं तो गलती को क्या करता हूँ। अब इतने लोग करे ना, इतने लोग रिपोर्ट करे आपको तो क्या है, उन देख के चेक करके ब्लॉक कर देता, ब्लॉक कर देता एक दो होगा गलती से, तो नंबर मिलेगा वो नंबर तो मिलेगा आपको, नंबर आपके पास ही रहेगा, वो नंबर पे व्हाट्सएप नहीं मिलेगा, नया व्हाट्सएप का नंबर लेना पड़ेगा, नए हिसाब से आपको अकाउंट बनाना पड़ेगा। ठीक है, सो दिस वॉज अबाउट SMS मार्केटिंग और मोबाइल मार्केटिंग। अब इसके अलावा सोशल मीडिया तो पूरी तरह आपको आ गया है, आप अकाउंट बनाएंगे प्रैक्टिस करेंगे तो वो आपको पॉसिबल होगा। अलबत्ता इसमें ट्विटर, लिंक्डइन, लिंक्डइन में भी देखना है, फेसबुक, आपके अकाउंट से जाइए, आपको पहले सबसे पहली चीज़ हर एक में आपका अकाउंट ही होना है। आप अकाउंट बनाने के बाद में यहाँ पर लिंक्डइन में जाएंगे, लिंक्डइन का जो आपका अकाउंट है उसमें सीधा अगर आपके अकाउंट के साथ जा रहा होने तो आपको जानता तो सीधा आपको डायरेक्ट अकाउंट में लेके चले जाएगा। ठीक है, अब मेरा अकाउंट ऑलरेडी है उसके बाद में अकाउंट है ये डायरेक्ट मेरे अकाउंट में लेके चलेगा आपको, ये लिंक्डइन है। लिंक्डइन में जैसे फेसबुक में आपको ऑप्शन दिखते, देखिए यहाँ जाएंगे इसके अंदर फेसबुक में कैसे ऑप्शन आते हैं, ये पूरे डॉट्स है यहाँ पे, लर्निंग बोल के एक प्रोसेस है, डैशबोर्ड का एक स्मॉल हिस्सा है यहाँ पे, देखिए आप उसको खोलने के लिए जिस तरह फेसबुक में रहता है उसी टाइप का है इसका भी। अब इसमें लर्निंग बोलते आपको सिखाने के, क्योंकि प्रोफेशनल्स का नेटवर्क है पूरा, हर तरह के प्रोफेशनल्स इसमें दुनिया भर के, और एक जेन्युइन नेटवर्क है ये, ऐसा नहीं कि फेक जो है, खाली बना लिए और ऐसे हो गया, एक रिप्यूटेड इसका अच्छा प्लेस है। तो यहाँ पर आपको पेड रहेगा, ये जो भी चीज़ सीखना चाह रहे हैं किसी उसके बारे में, स्टार्ट माई फ्री मंथ, तो आपको फ्री मंथ बोलते आपको पैसे लेके ही शुरू करता आने, पैसे नहीं भी लिया सपोज, सोशल मीडिया के बारे में सिखाना है आपको, सपोज आप जानना चाह रहे हैं, मालूम है मैं सोशल मीडिया में मेरा नेटवर्क है बोल के, तो इसके बारे में अगर एग्जांपल ये सीखना चाह रहा हूँ मैं एक चीज़, तो पहले यहाँ पे क्या करेगा आपको प्रीव्यू में कुछ दे देगा, व्हाट इज सोशल मीडिया, वन ऑफ अ काइंड कलेक्टिबल्स आर हार्ड टू कम बाय एंड दैट्स पार्ट ऑफ द अलोर ऑफ NFTs. Non-fungible tokens, or NFTs, represent real-world or digital assets transformed into unique. ये future का जो है एक अलग technology है NFT बल्कि, इसके बारे में social media कैसे काम करेगा future में, और इसके बहुत से courses हैं, सब में paid ही रहेगा, आपको जाते ही पहले कार्ड पूछ लेगा, कार्ड सेव करेगा, हर महीना कट करते रहेगा उन्हें, तो आपको जब तक के actively involved नहीं है उसके मेंबर बनने की जरूरत नहीं है, पहला मंथ फ्री में ही देता हूँ उन्हें फनल में लेने ले के लिए, खोलने के लिए पूरा अकाउंट के डिटेल्स है पहले मंथ, वो तो सेटअप के लिए, सेटअप के लिए तो आपको वो सारे फॉर्मेलिटीज़ तो पूरी करनी होगी ना, उसके बाद में इनसाइट है, इनसाइट मीन्स आपको कोई पोस्ट है या फिर कोई चीज़ है उसकी पूरी एनालिसिस इसमें मिलेगी आपको,
ठीक है। उसके बाद और एक जो पेज है एडवर्टाइज है, लिंक्डइन एडवर्टाइजिंग। आप लिंक्डइन में एडवर्टाइज करना चाह रहे हैं तो आप ऑलरेडी आप एक अकाउंट मैनेजर या कैंपेन मैनेजर बोल के इसमें रहता है, उसमें जाएंगे क्या गोल है, क्या टारगेट है आपका, यहाँ पे सेट करेंगे, उसके बाद स्टेप बाय स्टेप सेटअप करेंगे और फिर एडवर्टाइज करेंगे। फिर जो है आपको फाइन लीड्स, ये भी आपके बिजनेस के लिए है, आपको लीड्स चाहिए तो आपका एम क्या है, क्या टारगेट है, क्या करना चाह रहे हैं आप, क्या आपका गोल है, उसके हिसाब से आपको इन्हें लीड्स देगा। फिर यहाँ पे ग्रुप्स फॉर्म कर सकते हैं, बहुत से डिफरेंट ग्रुप जो है आप क्रिएट कर सकते हैं इसमें चाहे तो। वो ग्रुप्स को आप किस तरह, हम फेसबुक में ग्रुप क्रिएट करते हैं उस तरह का यूज़ होगा, उस ग्रुप में लोग आएंगे, ज्वाइन होंगे, बड़े वो बढ़ेगा, उसकी एक्टिविटीज़ बढ़ेंगे, लोग इंगेज होंगे। उसके बाद में एक जो चीज़ होगी आपके प्रोजेक्ट्स वगैरह के बारे में कुछ लोगों को इन्फॉर्मेशन शेयर करना है, नेटवर्क बढ़ाना है आपका लोगों का, और आपके सैलरीज और जिस प्रोफेशन में आप काम कर रहे हैं उसके बारे में अगर देखना है आपको तो यहाँ पे दिखाएगा। सपोज डिजिटल मार्केटिंग इन इंडिया, डिजिटल मार्केटर एग्जांपल देते हैं, यूनाइटेड स्टेट्स में क्या दे रहे, आप बोलेंगे कि यहाँ पे फिर लॉग पर जाता है जब तक साइन इन नहीं करे आप उसमें, हाँ कंपल्सरी। तो आपको हर चीज़ इसमें पेड ही रहेगी, दूसरे तीसरे जो भी कंट्रीज का डाल के देखना है देख सकते हैं, नहीं तो ओपन जो है आप यहाँ पे जाके सर्च करिए डिजिटल मार्केटर्स पे, डिजिटल मार्केटर्स पे ईयरली इन इंडिया, यहाँ पर आपको डिजिटल मार्केटिंग टारगेट जॉब एंड इंडस्ट्री, अब आपको इसका एक चार्ट मिलेगा, 3 लाख से ऊपर है आपको वैसे इसमें, यहाँ पे इसमें भी मिल जाता है इमेजेस में एवरेज जो सैलरी आपकी 3 लाख पर है ना, 3 लाख पर है ना बोल तो आप डिवाइड कर लीजिए, महीने के कितने पड़ते 40, 3 लाख फुट अगर 30 से डिवाइड कर दिया तो 25,000 से इंट्री लेवल पकड़ के चलेंगे, 25 से लेके 30, 40, 50 तो बेसिक है, इंट्री है, इंट्री लेवल है, बेसिक वैसे कुछ भी नहीं, प्राइवेट में सब यही रहता है, यही मिलता फ्रेशर्स फ्रेशर के लिहाज से। अब उसके बाद में एवरेज है, अब उसमें एवरेज सैलरी जो है, हाँ एवरेज के हिसाब से यहाँ पे डिफरेंट दे रहा, हर एक का डिफरेंट स्टैटिक्स रहता है, लेकिन आपको डिजिटल मार्केटिंग सैलरी इन इंडिया में आपको आपके एक्सपीरियंस के लिहाज से यहाँ पे तो स्टार्टिंग में मैंने 2 लाख to 3 लाख के हिसाब से क्वालिफिकेशन, इसमें कोई चीज़ नहीं रहती डिजिटल मार्केटिंग में, आपको सिर्फ स्किल्स और एबिलिटी रहती है। क्वालिफिकेशन क्या है, वो एंट्री टिकट है, यहाँ पे क्वालिफिकेशन से इसका ताल्लुक नहीं है ना, आप पोस्ट ग्रेजुएट है तो ही डिजिटल मार्केट कर सकते हैं या ग्रेजुएट है तो ही डिजिटल मार्केटिंग में एंट्री कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, एसएससी पास है, एसएससी फेल है तो भी उन्हें डिजिटल मार्केटर बन सकता है, वो एक स्किल है, एक आर्ट है और एक हुनर है। जॉब है ना, फिर वो कैसे मतलब ज्वाइन कर, जॉब एनी वन कैन डू ना, कोई पढ़ा लिखा नहीं है तो भी जॉब कर सकता इफ़ ही हैज स्किल, वो इंटरव्यू कैसा रहता है वो जो भी देखेगा आप जिसके पास भी अप्रोच होंगे, जैसे बस एजेंसीज है, बस जो है ऑर्गेनाइजेशंस है और बस पोस्ट है, उसका मिनिमम क्वालिफिकेशन होता है, तो यहाँ कोई मिनिमम क्वालिफिकेशन नहीं है मार्केट में, मिनिमम क्वालिफिकेशन नहीं है, आपको स्किल्स और एबिलिटी आती है तो आप काम कर सकते हैं। यानी आपको MBBS करना है तो आपको मिनिमम उससे पहले क्या करना होगा, साइंस ग्रुप विथ फिजिक्स केमिस्ट्री बॉटनी जूलॉजी बायोलॉजी, ये लिए तो ही आप MBBS के लिए मेडिकल के लिए एलिजिबल हो गए। डिजिटल मार्केटिंग के लिए कोई ऐसा रिकमेंडेशन पहला रिक्वायरमेंट नहीं है, इंटरव्यू के लिए जाते ना, हाँ मतलब वो लोग कैसा क्वेश्चन कैसा करते, मतलब अभी कुछ भी नहीं आता वो गया वहाँ पे, करेक्ट एक दिन के लिए वो बोल देगा जो बोलना है बोलेगा, उसके बाद वो ज्वाइन होने के बाद मतलब उसका वर्क देख के ज्वाइन करने ही नहीं देंगे ना पहले, हाँ वही तो बोली,
ज्वाइन करने से पहले उनको क्या काम लेना है? सपोज डिजिटल मार्केटिंग का जॉब इतना वास्ट और इतना फैला हुआ है कि अगर कोई एजेंसी ऐसी है जो डिजिटल मार्केटिंग में इन्वॉल्व है, तो जैसे मैं बता रहा हूँ कि आपको डिजिटल मार्केटिंग करना है एज ए प्रोफेशन, तो आपको ऑल इन वन बनना है, आपको एवरीथिंग आना चाहिए, इसमें से जो चीज़ करें, हर चीज़ में परफेक्ट होना कोई ज़रूरी नहीं है यहाँ पे, आपको ये चीज़ क्या है मालूम होना चाहिए। तो आप जब उस फेसबुक में मार्केटिंग करने अगर वो लोग कर रहे हैं कंपनी वाले, उनको फेसबुक मैनेजर या सोशल मीडिया मैनेजर चाहिए या सोशल मीडिया एग्जीक्यूटिव चाहिए, तो वो लोग क्या करेंगे, दो की एक की टीम, दस की टीम बना देंगे, एक टीम लीडर बनाएंगे और टीम लीडर को इससे सोशल मीडिया का काम लो, इससे ट्विटर का काम लो, इससे कोरा का काम लो, इससे लिंक्डइन का काम लो, इससे व्हाट्सएप का काम लो, टीम में डिवाइड कर लेंगे, लेकिन काम पूरा डिफरेंट डिफरेंट उनको चैनल से जो भी आएगा उनके पास ही एग्जीक्यूट होगा। तो ये सब मिलके अलग अपना अपना काम करेंगे। अब ये करने वाला सोशल मीडिया का, फेसबुक का मैं परफेक्ट हूँ बोल के बोल रहा, या फेसबुक में मेरे को एक्सपीरियंस है, या मैं फेसबुक में करना चाह रहा हूँ बोले, तो आपको करते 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 आपको फेसबुक में सब चीज़ ईजी हो जाती है, क्योंकि ऑलरेडी आप फेमिलियर है उससे, उसी एक के उस पर ले लेगा। तो अब उन्हें ये नहीं पूछेगा कि आपके क्वालिफिकेशन ग्रेजुएशन है तो ही मेरे पास एंट्री है, ना तो आपको नहीं लेंगे, ऐसे नहीं होगा। आपको स्किल आता है तो यू आर एलिजिबल फॉर द जॉब, ये पॉइंट है। अब जिनके पास डिग्री है, डिग्री होल्डर है एंड दे आर नॉट फिट फॉर द जॉब, तो वैसे को तो नहीं ले सकते ना वो लोग, उसको बोले कि सीधा रिजेक्ट कर देंगे, बिकॉज दे आर नॉट एम्प्लॉयबल। आप MBA करा हुआ है उसको बोलेंगे मेरे को जो है एक वेबसाइट बनाना है, उस पर कंटेंट डेवलप करो, आपको पेपर दे देगा, पेन दे देगा, AC में बैठा देगा, बोलेगा आप शाम तक मेरे को कंटेंट बना के दो, शाम हो जाएगी उसके ऐसे करते करते, फिर शाम को क्या बोलेगा वो, रिपोर्ट दो मेरे को, क्या करें आप, नहीं करेगा, बोलेगा तो आप काम के नहीं है मेरे लिए। अगर आपको देगा, आप गलत सही कुछ उसको प्रेजेंट करके दिए तो इम्प्रूव करो, बोलेगा आपको ये नहीं ये डालो, इसमें ये निकालो, इसमें ये डालो, तो उसको मालूम होगा कि ये बंदा कुछ जानता है, ये मेरे काम का है। तो ऐसे ही करके स्किल जिसका है उसको ही जो है सर्वाइवल है, अदरवाइज यू डोंट हैव जॉब गारंटी। आपके पास स्किल है, आपके पास टैलेंट ग्रो करे आप, तो आपको जॉब मिलेगा। तो इसमें डिफरेंट पर्सपेक्टिव के लिहाज से यहाँ पे डिजिटल मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव की सैलरी फर्स्ट ईयर में 2-3 लाख है। अब डिजिटल मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव में स्पेशलिस्ट में क्या फ़र्क महसूस करते हैं आप, व्हाट डू यू अंडरस्टैंड? एग्जीक्यूटिव मीन्स डूइंग एनीथिंग, डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड डूइंग एनीथिंग, सपोज जैसे कंटेंट राइटिंग है, ग्राफिक डिजाइनिंग है, ठीक है, आपको वेबसाइट मैनेजमेंट है या वेबसाइट डिजाइनिंग है, ये एग्जीक्यूटिव करते कौन, एग्जीक्यूटिव। एग्जीक्यूटिव मीन्स एनी काइंड ऑफ जॉब दे आर एग्जीक्यूटिव, जैसे टेली मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव है, या नीचे ऑफिस में कोई भी काम कर रहा है उसको क्लर्क बोलेंगे, एग्जीक्यूटिव बोलेंगे, डिफरेंट नाम वही होगा लेकिन काम वही होगा। एग्जीक्यूटिव मीन्स डूइंग समथिंग ऑन बिहाफ ऑफ दी कंपनी। आपको एग्जीक्यूटिव का क्या मतलब लेंगे आप, यू हैव टू एग्जीक्यूट सम टारगेट्स, तो वो एग्जीक्यूटिव होगा, एंट्री लेवल का जॉब है वो। उसके बाद में थोड़ा सा काम आता है, फेसबुक पे काम करते करते उन्हें क्या बन जाएगा, स्पेशलिस्ट बन जाएगा। ट्विटर पे आप काम करते करते और अगर इंटरेस्ट है तो इन्हें इसको सिखाएगा, इन्हें इसको सिखाएगा, सिखाने का कुछ भी नहीं है, जो आपको काम मिल रहा, जो एक्सपोजर मिल रहा, उसी से आप सीखते जाएंगे। आपको नहीं करे सो वाले भी सीख सकते ये काम, लेकिन सीखने का पैशन चाहिए आपको। आप सीखने में इंटरेस्ट नहीं है, दिलचस्पी नहीं है, आपको 10-15 डेज का कोर्स में, कोर्स के लिए मैं आपको सॉफ्टवेयर दिया, आप सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल तक नहीं करें, व्हाट शुड आई डू नाउ? आपको इंटरेस्ट नहीं है तो व्हाट शुड आई डू? मैं ये भी बोला कि आप फ्री के हैं या पैसे दे के आए, पैसे दे के आए तो भी आपको अपने पैसे का वो नहीं है कि आप यू वॉन्ट टू लर्न, नहीं सब टाइम नहीं मिला तो वाई देन यू ज्वाइन द कोर्स, ऐसे ही होता है ना। सो इट्स अप टू यू। स्पेशलिस्ट बोलो तो जब उन्हें काम करते करते 1-3 ईयर्स का एक्सपीरियंस होगा, एग्जाम्पल है ये, नॉट एग्जैक्टली सेम थिंग, तो स्पेशलिस्ट जब बन जाएगा तो वो इसकी सैलरी भी थोड़ी इंक्रीज हो जाएगी, इससे डबल हो जाएगी, 3 लाख से 4 लाख तक उसको अप्रॉक्सीमेट मिलेगी।
फिर डिजिटल मार्केटिंग एनालिस्ट है, लीड है, दो से चार जब उसको तजुर्बा और होगा तो वो एनालिसिस कर सकेगा। आपको एनालिसिस बोलते आपको खाली डेटा दिख रहा, समझ में कुछ भी नहीं आ रहा, लेकिन बेसिक तो ये समझ सकते कि इम्प्रेशन क्या है, CTR क्या है, और पेपर क्लिक क्या रेट आपको मिल रहा, रिपोर्ट्स कैसे जनरेट करते हैं, अब उस पर चलेगा तो स्टेप बाई स्टेप सब सीख सकते हैं, करते हैं प्रैक्टिकली आपको होते रहता। तो वो थोड़ा सा सीनियर पोस्ट है, उसका जॉब जो है 2 से 3 साल के अंदर वो अचीव कर लेता। तो 3 to 6 बोले तो आपको 50,000 पर मंथ के हिसाब से ये कंफर्टेबल है आदमी इसके अंदर। अब उसके बाद में 3 to 5 years है तो एग्जैक्टली यहाँ पे 3.5 to 7 ऑलमोस्ट डबल समझो 7। डिजिटल मार्केटिंग मैनेजर है, ये स्ट्रेटजिस्ट और टीम लीड। टीम लीड बोले तो अभी जैसे बताया मैं 5 या 10 new जो है एग्जीक्यूटिव्स को तुम ये काम करो, तुम ये करो, तुम जो है पोस्ट करो, तुम एडवर्टाइज करो, तुम एनालिसिस करो, तुम जो है पेज बनाओ, तुम ग्राफिक्स बनाओ, एक दिन में 10 मिलके पूरा काम कर रहे। तो उसका जो एक लीडर होगा, टीम लीडर होगा, और यह टीम स्ट्रैटेजिस्ट होगा, उसको ये प्लान है हमको ये काम करना है, तो स्ट्रैटेजी के लिहाज से सबको काम करवा रहा, ये जो है उसका होगा। तीसरा जो है यहाँ पे डिजिटल मार्केटिंग मैनेजर। अब इन सब के ऊपर और एक जो है बॉस होगा, वो आपको मैनेज करेगा पूरे प्रोसेस को, तो ही इज़ ए डिजिटल मार्केटिंग मैनेजर। अब इसको इसके हिसाब से 8 to 30 lakhs बोलेगा वाह इतना जम। तो सीनियर लेवल पे चले गया उन्हें तो उसको वो उतना मिलेगा, इसलिए कि उसको डिफरेंट वे से सोर्स ऑफ इनकम होता। अब एंट्री लेवल पे यहाँ पे मिलेगा बोल के सोचेंगे तो ठीक नहीं, यू हैव टू बी फैक्चुअल। सो ये जस्ट एग्जांपल है, ऐसे ही होना बोल के कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये जो भी एनालिसिस किया हुआ है, इसको जो एनालिसिस किया आप इसकी रिपोर्ट भी पढ़ सकते हैं, इस पर जाके क्लिक करके वेब, इसमें आपको व्हाट इज़ द एवरेज डिजिटल मार्केटिंग सैलरी इन इंडिया एक क्वेश्चन है, ये आपको पूरा आर्टिकल मौजूद है, यू कैन शेयर इट, यू कैन सर्च इट, आप कॉपी कर सकते हो उसको, ठीक है, आप चाहे तो ये अपने ब्लॉग में भी लगा सकते हैं इसको। ये सब ऐसे कॉपी करके अपन अपने पोस्ट पेजेस में ये सब कर सकते हैं, डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम, लेकिन ये आप सोर्स मेंटेन करेंगे, आप ये इसका ये लिंक है सोर्स, आप ये लिंक ही कॉपी कर दिया, आप कॉपी कंट्रोल सी, किसी को प्रॉब्लम नहीं होगा इसमें। आप मेरा नया पोस्ट है, मैं ये डाल रहा हूँ एग्जाम्पल, ये नया पोस्ट है यहाँ पे डाल रहा हूँ, ठीक है, उसको मैं किसका, ये हाइपरलिंक है उसका, किसका, जहाँ से अभी मैं कॉपी किया, समझ रहे हो बात, नहीं समझ रहे, कौन सा पेज था वो, ये वाला, आर यू इंटरेस्टेड इन जॉइनिंग, वेट यू नो नॉट इंटरेस्टेड। अब इसमें जो है ये नहीं, टॉप पे इसकी हेडिंग है, वो चाहिए मेरे को, दिस इज वेरी गुड थिंग, ये हर एक के अंदर सवाल होता है, ठीक है, एग्जाम्पल दिस इज सफिशियंट, ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है। अब इसको मैं क्या कर रहा हूँ, मेरी वेबसाइट का एक पोस्ट बना रहा हूँ, अब उसको फिर नीचे में मेटा टैग में डालूँगा, फिर लिंक डालूँगा, उसके बाद इसके टैग में डालूँगा, फिर उसके बाद क्या करूँगा मैं, एक मेरे पास से और एक एड में कुछ भी ऑलरेडी मेरे पास बने हुए हैं डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड, डिजिटल मार्केटिंग से रिलेटेड, ये एक है, सॉरी साइड, यहाँ पर जॉब पे डालेंगे उसको, ठीक है, डिजिटल मार्केटर्स जॉब, ये देखिए डिजिटल मार्केटिंग कैरियर्स। अब मैं ये मेरी वेबसाइट पे डाल दूँगा, दिस लिंक इज़ अवेलेबल, जो भी सर्च करेगा यहाँ पे देखिए, व्हाट इज़ द एवरेज सैलरी ऑफ डिजिटल मार्केटिंग इन इंडिया, यहाँ इस पर क्लिक करेंगे तो जो रियल जहाँ से हम इंफॉर्मेशन लिए वहाँ पहुँचेंगे इन ए न्यू विंडो, और ये आपका ओन लिंक। सलाम, सलाम अलैकुम, हाँ वाले सलाम, क्या हीरो,
अच्छा हो गया काम ऑलमोस्ट, काम तो हो गया ऑलमोस्ट। मैं चाह रहा था पहले हुआ तो अच्छा बोल के, मगर अब क्या कर सकते, कोई बात नहीं। अच्छा अच्छा सही। देखो घर पे है नहीं है नहीं मालूम, गाड़ी है तो रहता, फोन कर लो। हाँ अगर तुम कर सकते तो ठीक है, नहीं तो प्लम्बर को बुला के करा देंगे। हाँ कर सकते तो कर दो, कोई मसला नहीं है, क्योंकि वहाँ क्या है पानी लीक हुआ तो रुक जाता ठहर जाता, वो भी मसला है, वो रिपेयर करना जरूरी है, छोड़ नहीं सकते। हाँ मैं तो जो भी अच्छी क्वालिटी का है तो अच्छी लगाओ, तो फिर मसला नहीं रहता है। हाँ ठीक है कर दो, चलो धन्यवाद। तो अब देखिए ये पोस्ट इंटरेस्टिंग भी हो गया किसी को, प्लस मेरी वेबसाइट का एक बैकलिंक हो गया। क्या बैकलिंक हुआ, अब ये मेरी वेबसाइट को भी सर्च करेंगे व्हाट इज़ एवरेज सैलरी फॉर डिजिटल मार्केटिंग जॉब बोल के टाइप करेंगे, यहाँ पे थोड़ा सा इसको ऊपर मॉडिफाई करेंगे, एडिट पोस्ट। कितना ईजी है ना पोस्ट करना अपनी ओन वेबसाइट में, आपको व्हाट इज़ डिजिटल, व्हाट इज़ एवरेज डिजिटल मार्केटिंग मार्केटर्स मार्केटर्स। नहीं बैच खत्म हो गया, आप नहीं आ सकते, इसलिए कि मेरे को नहीं नहीं क्वेश्चन नहीं कर रहे, मतलब फिर आने का कोई मतलब ही नहीं है। जो न्यू बैच स्टार्ट होगा वो बैच में बैठ के आपको उसमें भी क्लास नॉर्मल वही क्लासेस होते रहते हैं, अटेंड करना एक अलग है, आपको इन्वॉल्व होना एक अलग है। व्हाट इज डिजिटल मार्केटर्स सैलरी इन इंडिया, मतलब क्लास के बाद कर सकते हो क्वेश्चन, उस बीच में नहीं करना बोल के बोलते। क्योंकि देखिए आप खुद सोचिए, मेरी जगह आप होंगे या कोई भी एक्स वाई जेड होगा, अब जो है मैं एक चीज़ बता रहा हूँ, सर ये क्या, सर ये क्या, जो अनरिलेटेड चीज़ है वो पूछेंगे तो पूरी क्लास तो डिस्टर्ब होगी। लोग बोलेंगे जैसा सिराज इरिटेट हो रहे थे पहले वाले हैं, उनको सब मालूम है वो हमको सीरियल हिसाब से नहीं लेके जा रहे, तो ऐसा दूसरे को भी शिकायत होगी, दूसरे उनके साथ भी होगा। तो वो मैं चूँकि इसलिए मैनेज कर लिया, चूँकि वो बैच शुरू मैंने नहीं किया ना, बैच तो किसी ने शुरू किया या जो जो कुछ भी। हाँ वो सारे चीज़ें जैसा वहाँ बैठने से क्लियर किया, अभी हम उस टाइम पे हम लोग खाली कंफ्यूज हो रहे थे। नहीं नहीं देखिए ऑनलाइन पे हर चीज़ ये एक एक आपको प्री रिक्वायरमेंट के हिसाब से कुछ करें नहीं ना आप लोग। अब मेरे पास कोई ऐसा बंदा है डिजिटल मार्केटिंग सीखना चाहता है जिसको वर्ड की फाइल नहीं मालूम, नोट पैड कैसे खोलना नहीं मालूम, तो वाई ही शुड कम टू डिजिटल मार्केटिंग लर्निंग के लिए क्यों आया, ही शुड हैव सम बेसिक नॉलेज। तो अब उसको कैसे मैनेज करेंगे आप, इट्स वेरी डिफिकल्ट। सिखाएंगे तो सही, लेकिन अब मैं फाइल कैसे खोलना, कहाँ सेव करें वो भी दिखाना, तो स्टिल देखो उसके लिए तो मैं क्या, कोई भी बंदा हो सिखाने के लिए जब बैठा है तो उसको सिखाएगा बताएगा, लेकिन हाउ ही विल पिकअप उसके लिए टाइम लगेगा, उसको 2 महीने 3 महीने 6 महीने लगेंगे, और उस दौरान में उसका पैशन और उसका जो है इंटरेस्ट खत्म हो गया तो सीखेगा भी नहीं। अरे ये क्या है मेरे को नहीं समझ में आ रहा, पैसे देके भी नहीं सीखेगा। अब तो फ्री तो या फ्री में कोई है ही नहीं, फ्री मतलब ये ऐसा फैनल है, फ्री बोल के अगर 500 भी पर स्टूडेंट ले रहे हैं, 100 स्टूडेंट से हो गए कितने हो गए सीधे सीधे 50,000 सब अच्छा करो 500 पर स्टूडेंट, 100 स्टूडेंट के कितने हो गए तो 5 लाख में कितने लाख यहाँ पे खर्चा हो रहे, सब घर से चल रहा है। फिर वो 5 लाख भी हो गया फनल में आने का, फिर वो अलग है। नहीं नहीं बता रहा हूँ सिंपल सी बात, ये फनल देखिए आप किसी को चीट करके बेवकूफ बना के यू कैन नॉट विन द गेम, ठीक है, तो वो एक डिफरेंट चीज़ है। तो यहाँ पर अपना लिंक भी बन गया, कौन सा 15 डेज में होता है, करेक्ट है, 15 डेज में हो जाता, आप इंटरेस्ट लेंगे सर मैंगो तो दे देगा 15 डेज। देखिए आपको ऑलमोस्ट जितने चैप्टर्स थे जिनको मैंने कवर किया
वो पूरा हो जाएगा। अगर आपको असाइनमेंट दे रहे हैं और आप हर चीज़ आप स्टेप बाय स्टेप कर रहे हैं तो ये 15 डेज में कोर्स तो कंप्लीट हो जाएगा। कोर्स कंप्लीट होने के साथ साथ आप असाइनमेंट करते जाएंगे तो आपको प्रैक्टिकल भी मालूम होगा। नहीं, असाइनमेंट जो करते भी हैं तो उनको तो थोड़ा बहुत प्रॉब्लम तो होता है उसमें, एक दो दिन तीन चार दिन ऐसा टाइम लगता है। लगने दो, प्रॉब्लम नहीं है, लगने दो, क्योंकि एक दफ़े आप समझ जाएंगे। देखिए, मैं आपको फर्स्ट डे आए थे तो फर्स्ट डे क्या सिखाया था, फर्स्ट डे डिजिटल मार्केटिंग का ओवरव्यू बोल के जो मेन टूल आज तक आप मास्टर कर रहे अभी नहीं कर सके कोई, आपकी वेबसाइट ही कंप्लीट नहीं करे आप, फिर ये टूल्स कब करेंगे फिर? तो साइमल्टेनियसली जैसे बोला मैं, हम लोग एग्जांपल यहाँ पे 10% आपको दे रहे पूरा ओवरव्यू और आपको प्रैक्टिकल करके दिखा रहे, 90% आपको करना है। अगर आप वो नहीं करेंगे और नहीं सिखाए बोलेंगे तो ये बात भी ठीक नहीं होगी। इसलिए कि आपको इसमें कौन सा नहीं आ रहा हाथ में, आप पकड़ के ये नहीं आ रहा, ये नहीं करे, ये नहीं करे, वो तो बताने के बाद में आप बोलेंगे वो देखे थे भूल गए थे, बोलो तो आप करते रहेंगे, रिपीट करते रहेंगे तो आप सीखेंगे। आप फर्स्ट डे से वेबसाइट बना रहे, आज एंड ऑफ कोर्स हो गया तब भी किसी की वेबसाइट कंप्लीट नहीं हुई या स्टिल ऑन द प्रोसेस, अब कुछ लर्न तो करें उसमें, कुछ तो बनाए वेबसाइट। अब उस पर आपको काम करने के लिए आपको टाइम नहीं मिल रहा तो आपका प्रॉब्लम है, ठीक है। तो इसमें आप मैक्सिमम जो हो सकता आपका इन्वॉल्वमेंट और इंगेजमेंट है कि आप जितना ज़्यादा इंगेज होंगे, जितने ज़्यादा एक्टिविटीज़, अब सब बताऊँगा तो सब में बोलेंगे कि यार ये बताए ये बताए, सब में कन्फ्यूजन हो गया। कन्फ्यूजन किसी में नहीं होगा, आपको मेन चीज़ है वेबसाइट डिज़ाइनिंग, ग्राफिक्स डिज़ाइनिंग और वीडियो मेकिंग, अपलोड कैसे करना, ये सब चीज़ आप प्रैक्टिकली करें। इसमें कोई चीज़ प्रैक्टिकली नहीं करें, फेसबुक है, फेसबुक में पेज क्रिएट कैसे करेंगे वो दिखाया, पोस्ट कैसे करना दिखाया, ग्रुप कैसे क्रिएट करना दिखाया, इवेंट कैसे करना दिखाया मैं आपको, और यू आल्सो कैन डू इट बाय योरसेल्फ। आपको फेसबुक अकाउंट अभी तक नहीं बनाए, बनाते बोल रहे तो एग्जाम्पल दे रहा हूँ, इट्स योर फॉल्ट। आप फेसबुक बनाइए, शुरू करिए, आपको फ्री ऑफ कॉस्ट है सब चीज़, जो पेड है वहाँ तक जाके रुकिए, क्योंकि जब आप सीखेंगे उसके बाद ऐड रन करिए। भाई ऐड किस चीज़ पर रन करेंगे आप, कोई टारगेट ही नहीं है, कोई स्ट्रैटेजी नहीं है। आप घर से निकले भाई बताया फ्रॉम के आप घूमते रहेंगे, जाना है जाना है, गाड़ी चला रहे, गाड़ी एक्शन में, आप भी एक्शन में, लेकिन नॉट डिसाइडेड वेयर टू रीच, आप घूमते ही रहेंगे शाम तक, बल्कि एंड ऑफ द कोर्स भी घूमते ही रहेंगे, खाली पेट्रोल खर्चा हो जाएगा। आपको ऐसे लगेगा कि मैं एक्टिविटी कर रहा हूँ लेकिन यूर एक्टिविटी विल बी यूजलेस। तो इफ़ एनीथिंग रिमेनिंग यहाँ पे कंप्लीट कर लेंगे, नहीं तो आज लास्ट डे है आप लोगों का, और कल भी अगर आना चाह रहे हैं तो यू हैव चॉइस, यू कैन कंटिन्यू टुमारो ऑल्सो इफ़ यू आर इंटरेस्टेड, ठीक है। क्योंकि बैच बहुत छोटा है, आपको पर्सनल लेवल पे आप जो है सीखना है तो बहुत अच्छे तरीके से। नहीं मंडे नहीं आ सकते सर, ये नए बैचेस शुरू बोले तो क्या है, तो उस्मान भाई भी बोले और रमेश सर भी बोले, तो हमारे बैच को और इन लोगों की बैच को जो है कमेंट एक और एक वो करेंगे, वो करेंगे तो उस्मान भाई का जो रिटायर वो कौन लेंगे, वो उस्मान भाई एक ही क्लास लेंगे, ठीक दोनों। देखिए अगर मैं सपोज आप लोगों को ये बैच यहाँ पर कम्प्लीट नहीं करूँगा तो क्या पॉसिबल होगा, आप आते रहेंगे वो नया बैच को, फिर ये प्रॉब्लम होगा, उनको जो बताऊंगा आप बोलेंगे कि अरे ये हमको नहीं करे वो नहीं करे। इसमें जो चीज़ है हाथ में पेपर पकड़ के क्या क्या नहीं समझे, आपको अभी इतना ऑप्शन दे रहे, कोई आपको ऑप्शन नहीं देगा इसमें, आप समझिए बात को। आपको फिर भी इसके बाद भी अगर कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही तो यू हैव ओपन ऑप्शन, आपको बोल रहे कि ठीक है आप कौन सी चीज़ नहीं मालूम है उसके बारे में पता कर सकते हैं, लेकिन आप रेगुलर अटेंड करेंगे कोर्स तो उसमें होगा क्या, नए आने वालों को डिस्टर्ब होगा, मुझे डिस्टर्ब होगा कि मैं आपको जो चीज़ बताना है और इनको जो चीज़ बताना है वो कंपैटिबल नहीं होगी, इनको इनके हिसाब से शुरू लेके चलना है और आप ऑलरेडी वो क्रॉस कर लिए। अब जैसे क्लास थर्ड का बच्चा है, क्लास नाइन्थ में उसको बिठा दिए तो उनको लगेगा कि अरे उनको बता रहे हमको बता रहे हमको बता रहे उनको बता रहे, सिक्वेंस स्टेप बाय स्टेप ये चीज़ ऐसा कुछ भी नहीं है। देखिए मैं एक प्लान करा था, खैर वो एक
अलग चीज़ है बता रहा हूँ मैं, एक स्ट्रक्चर वे में स्टेप बाय स्टेप करेंगे, ये दिन ये कोर्स होगा, ये दिन ये पढ़ेंगे, तो आपको क्या होगा उससे, आपके पास भी माइंड में रहेगा कि ये दिन मैं मिस करूँगा, आप मिस कोई चीज़ नहीं करना है इसमें, एक दिन भी मिस करें बोले तो आपको फिर वो चीज़ को रिपीट करने के लिए प्रॉब्लम होता है, क्योंकि आगे बढ़ गया मैं तो फिर वो चीज़ रिपीट करूँगा तो दूसरे बोलेंगे ये चीज़ तो कल होगी सर, फिर उनके लिए हमको ये हमारे लिए यानी उनके लिए बताने के लिए हमारा टाइम ख़राब कर रहे बोले जैसी बात हो जाएगी, तो ऐसा प्रॉब्लम रहता। तो इसी वजह से न्यू बैच में आप इसलिए नहीं आ सकते कि आपका कोर्स कम्प्लीट हो गया, हाँ आपको सपोर्ट देना, आपको कोई प्रॉब्लम है उसमें कहीं स्टकअप है उसके लिए कोई फिजिकल सपोर्ट देना, तो वो मैनेजमेंट को डिसाइड करने दे व्हाट दे आर गोइंग टू डू, और उसके बावजूद भी अगर कोई प्रॉब्लम रहता है तो आप मेरे से बात करिए, मैं क्या हो सकता आपको बताऊँ, ठीक है, क्योंकि दैट इज़ नॉट माई हेडेक। अब आप हर स्टूडेंट मेरे को क्लास लेते वक्त में कल अज़रा फ़ोन करे सर थोड़ा टाइम है क्या, मैं बोला ऑलरेडी मैं आपकी क्लास ले रहा हूँ एंडिंग सेशन में हूँ, और आप एक मिनट दो मिनट में ख़त्म नहीं होने वाला काम है, अगर मैं स्टार्ट कर दिया तो घंटा आधा घंटा बाद बाद लोगों के साथ डेढ़ डेढ़ घंटे का भी इत्तेफाक हो गया तो क्या कर सकते जब। तो कल अपने टाइम पे आ जाइए, टाइम से पहले आ जाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो इसको कैसे लिंक करते अभी बताया, अभी अभी एग्जांपल सर्च कर रहे थे ना हम, तो अपनी वेबसाइट में मैं डालना चाह रहा हूँ, अब ये एक कीवर्ड के जैसे काम करता है, समझ रहे बात, अब नहीं थे स्वास्थ्य फिर रिपीट कर रहा हूँ मैं, अब यहाँ पे जो है व्हाट इज एवरेज सैलरी एवरेज डिजिटल मार्केटर सैलरी इन इंडिया, अगर कोई टर्म सर्च कर रहा कहाँ था, सर्च इंजन में आ जाता, और उन्होंने अब बोलेंगे यहाँ पे कहाँ मिल रहा है, यहाँ पे जॉब्स फॉर डिजिटल मार्केटर्स बोल के एक जो है फेसबुक ग्रुप है जिसमें करीब थाउजेंड्स ऑफ पीपल है, इसके अंदर जाके ज्वाइन कर लो आप लोग, हर दिन वी आर हायरिंग, वी रिक्वायर्ड दिस पर्सन, वी रिक्वायर्ड ग्राफिक डिज़ाइनर, वी रिक्वायर्ड ट्विटर मार्केटर, वी रिक्वायर्ड फेसबुक पेज पोस्ट करने के लिए आदमी चाहिए, फेसबुक पे पोस्ट करना आपके लिए कौन सा बड़ा काम है आप बताइए, है कोई काम, कोई बड़ा काम है नथिंग, आपको वहाँ पे एंट्री लेवल में जो मिलता है आप देखिए, काम करना चाह रहे तो एंट्री लेवल पे ज्वाइन करिए, आप अपना स्किल बढ़ाइए, आपको ये सारी चीज़ें, आपके पास घोड़ा है मैदान है, मालूम आपको घोड़ा मैदान किसको बोलते हैं, आप कितना दौड़ सकते हैं, कितना घोड़े को दौड़ा सकते हैं, दौड़ा के बताओ, आपको कौन रोक रहा, प्रॉब्लम नहीं है ना, ठीक है बात जगह जो आपके रिस्ट्रिक्शंस रहते हैं वो हिसाब से भी अगर करें तो आप यहाँ पे आपको घोड़ा मैदान आपके सामने है, आपके पास टॉपिक्स है, आपको नहीं मालूम है सो चीज़ भी बताया हमें, टाइप एनीथिंग, राइट द इंफॉर्मेशन इन योर रजिस्टर, आपको कुछ भी पता चलेगा मालूम हो जाएगा क्या चीज़ है, कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है कि उसको हर बार प्रैक्टिकली करेंगे, पेज बनाना कैसे आपको आ गया, पेज को कस्टमाइज़ करना आ गया, पेज में जो है डिफरेंट चीज़ ऐड करना आ गया, पूरा स्ट्रक्चर वेबसाइट का पता चल गया, लेआउट क्या है, लेआउट किसको बोलेंगे, हेडर किसको बोलेंगे, बॉडी किसको बोलेंगे, फुटर किसको बोलेंगे, विजेट किसको बोलेंगे, प्लगइन किसको बोलेंगे, आपको प्रैक्टिकल एडजस्ट करना ही करना, करना ही करना। और यूजुअली क्या है, वेबसाइट की सिक्योरिटी इंपॉर्टेंट रहती है, अब देखिए यहाँ पे इसके ये अकाउंट मैनेज, ये आपका जो है हर जगह बेसिक चीज़ है, आपको ये मैं इसमें डैशबोर्ड में चले गया, देखिए डैशबोर्ड में जाने के बाद में आपको इसकी सिक्योरिटी इंपॉर्टेंट है आपकी वेबसाइट की, तो हर बार आपको जो है इसको अपडेट करते रहना रहता है, बहुत सिंपल ऑटो अपडेट पे डाल के छोड़ दीजिए आपके उसको, बहुत ज़्यादा थीम्स पे काम मत करिए, बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन वाले पेजेस मत बनाइए, शुरू में आप उसकी क्या बोलते हैं फंक्शनैलिटी पे ध्यान दीजिए, अब देखिए मेरे पास करीब 50 थीम थे यहाँ पे, मोर देन 50 ये वेबसाइट में मोर देन 50 थीम्स थे, परसों बैठ के पूरा को निकाल दिया, बिकॉज आई डोंट वॉन्ट ऑल द 50 थीम्स को कस्टमाइज़ करेंगे, अपडेट करेंगे, हमेशा अपडेट कर दिए थे, सब करा था, यूज़ भी करा था मैं, प्रैक्टिस के लिए डिलीट कर सकते हैं। देखिए अभी मेरे को ये टीम बहुत ही इंटरेस्टेड है, अब आप इसमें कमेंट्स देखिए कितने कमेंट्स हैं, एक कमेंट्स आप पढ़े तो बोलेंगे पीपल आर रियली अप्रिशिएटिंग, अब खोले तो मालूम होता आपको व्हाट दे आर राइटिंग, उनके खाली वो देख के मोटिवेशन होता आपको, अरे क्या लिखे देखो, अब उसको अप्रूव करना डिसअप्रूव करना वो आपका चीज, मैं हर एक को अप्रूव नहीं करा, मैं ऑप्शन है का एवरी पोस्ट रिक्वायर्स मॉडरेटर्स अप्रूवल, अब कोई गलत चीज़ डाल देते हैं तो उसको अपन डिलीट कर सकते हैं,
या अच्छी चीज़ आ रही है तो उसको अप्रूव भी कर सकते हैं। तो मैं वो एक्टिविटी नहीं करा ना, आपको सजेस्ट करूँगा। देखिए, कोई अप्रिशिएट कर रहा, आपको मालूम हो रहा, आपके पास रिकॉर्ड है, कोई ऐसे इलाके नहीं डाल दिया ना, आपको एक चीज़ कोई ला के गिफ्ट दे दिया। गिफ्ट देने वाले के पीछे कुछ तो उसके दिल में आपका वैल्यू है, कुछ आपका सम्मान है, बोल के उन्हें आपको दे रहा। तो आप उसको अपनी जगह रखिए, क्या प्रॉब्लम है दूसरे को दिखाना कि मेरे पास इतने मेडल है, पूरे मेडल आगे पीछे लगा लेके फिर रहा, तो कोई बोले गए इसका सब है लेकिन ये नहीं है। तो दैट इज़ नॉट ए राइट थिंग। तो यहाँ पर ये चीज़ इम्पॉर्टेंट है, आपकी सिक्योरिटी इम्पॉर्टेंट है वेबसाइट की। और आप जब भी खोलेंगे इसको, वेबसाइट को, इसमें यूज़र्स है, इसमें टूल्स है, आप पूरी वेबसाइट को चाहे तो कहीं इम्पोर्ट करना है, साइट की हेल्थ क्या है। आप देखिए हमेशा वेबसाइट की, खास तौर पर वर्डप्रेस में जो है, आपकी वेबसाइट की हेल्थ बहुत इंपॉर्टेंट रहती, सिक्योरिटी इंपॉर्टेंट रहती। इसमें टेस्ट जितने पास कराए इन्हें, हमेशा टेस्ट लेता है इसमें, आपके टेस्ट जो है हर एक का चेक करता हूँ, चेक लिस्ट रहती। तो आपकी वेबसाइट हमेशा अप टू डेट रहना चाहिए, हमेशा अपडेटेड रहना चाहिए। देखिए हेल्थ मॉनिटर इसकी 96%, ऑलमोस्ट 100% के आसपास, कोई इशू नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं, कोई ब्रोकन लिंक नहीं। अगर कुछ ऐसे है तो आप करें, हाँ यहाँ दे देता ये साइट की। अब इसमें हज़ारों पेजेस है, स्टिल नो एरर, कोई एरर नहीं है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई सिक्योरिटी थ्रेट नहीं है। ऑलरेडी वेबसाइट आपकी सिक्योर सर्वर पे, यहाँ पे क्लिक करो, यहाँ पे आपको सर्टिफिकेट देता है इन्हें, योर साइट इज सिक्योर। और प्रैक्टिकली भी वैसे सिक्योर रहती साइट आपकी, खासतौर पर प्लगइन से क्या होता है, हैकर्स आ जाते हैं, तो हो गया वो साइट सिक्योर है आपकी, इसलिए कि उसका सर्टिफिकेट है ना, wix.com का सर्टिफिकेट है, HTTPS को क्या था। यूजुअली सब सिक्योर पे ही काम करते हैं, क्योंकि थोड़ा सा सिक्योरिटी का जो आपका एक्सपेंस है वो आपकी पूरी वेबसाइट की लाइफ को इनडेंजर कर देता है, इसलिए आपको वो लेना चाहिए। और उसका बाद अब तो आपको वो भी मिलता, यानी सर्टिफिकेट भी मिलता इसमें आपको। देखिए यहाँ पे साइट सील बोल के लॉक बताया था मैं इससे पहले शायद आपको, यहाँ पर ये देखिए माई साइट इज सेफ, सेफ एंड सिक्योर। अब इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे सर्टिफिकेट दिखेगा इंटरनेट पे ही, ये देखिए ये नज़र आ रहा आपको साइट लॉग, द साइट लॉग ग्लोबल लीडर वेबसाइट सिक्योरिटी प्रोटेक्ट्स फ्रॉम हैकर्स, स्पैम्स, वायरसेस एंड स्कैम्स, रिमूव्स मॉलवेयर एंड प्रोवाइड्स PCI कंप्लायंस। ये वेबसाइट की सिक्योरिटी के तालुक से सर्टिफिकेट है। अच्छा, थोड़े दिन पहले याद है BJP की वेबसाइट हैक हो गई थी, 3 साल पहले, नहीं पूरी वेबसाइट गायब हो गई कंप्लीट, और 1 दिन 2 दिन 3 दिन नहीं 8 दिन तक गायब रही साइट, ऑफिशियल साइट। उनका ये हैक हो गया, वो तो फिर नॉर्मल वाला, वो इसलिए हैक होता है कि पब्लिक प्लेस में जो काम होता है, अब यहाँ पे 2-4 आदमी हैं सिस्टम में, एक पासवर्ड सेव है या सेव कर दिए तो उसमें ऐसा हो जाता, तो पब्लिक प्लेस में ऐसा होता। तो मोस्टली अगर पर्सनल उसमें सेव करें सारी चीज़ें, तो अब एक लॉगिन करना है आपको, 10 टाइम पासवर्ड डालो, 10 टाइम इधर से उधर जाओ, वो थोड़ा इनकन्वीनियंट रहता, तो सेव कर देते, उसमें ऐसे प्रॉब्लम्स होते, डोमेन हैक कर लेता, वेबसाइट का पूरा डेटा हैक कर लेता। आपके पास बैकअप रहा, बैकअप पास को बैकअप ही नहीं अवेलेबल होता, ऐसे भी काम करते करने वाले। तो यहाँ पर आपका जो है पूरा कंप्लीट यहाँ पे साइट लॉग का आपको सर्टिफिकेट, ये ऑनलाइन साइट सर्टिफिकेट अवेलेबल रहता आपके वेबसाइट का। देखिए आपका डोमेन लिखा हुआ है यहाँ पे, यहाँ पर वेरीफाइड स्पैम फ्री डेट लिखा हुआ है, वो लोग स्कैनिंग करते रहते, लास्ट डीप स्कैन कब हुआ था, और कुछ ऐसी चीज़ें हैं तो यहाँ पर आपको दिखाता, ये देखिए इसका सिक्योरिटी का। सो लेट अस फिनिश, ठीक है ना, और कोई चीज है? और वेबसाइट में तो आपको पता है ना हर एक के अपने कैसे जाएंगे, यहाँ से लॉग आउट, यहाँ से लॉग इन, हाँ। और कोई कमेंट्स है, फीड,
कोई ऐसी चीज़ जिसमें वो करना है। अब यहाँ कैटेगरीज के बारे में बताया था शुरू में आपको, यहाँ पे यहाँ कैटेगरीज है। देखिए यूजुअली पोस्ट करते वक्त में हर बार ये कैटेगरी में डालो, ये कैटेगरी में डालो बोल के सेलेक्ट, ये तो खाली एक क्या बोलते टेस्ट पर्पज़ के लिए, सीखने सिखाने के लिए मैं ऐसे बनाया सो है। अदरवाइज ऑल विल बी इन अनकैटेगराइज कैटेगरी, अपन सेट कर देना उसको एक बार, ऑटोमेटिक उस ले जाता है। यानी आप कोई कैटेगरी सेट नहीं करें, अपने आप डिफॉल्ट कहाँ पर चला जाता अनकैटेगराइज, अनकैटेगराइज में आपको बेहिसाब पोस्ट मिलेंगे। सर ये जो सर्च इंजन डाले रहता है, हाँ कहाँ सर्च इंजन, ये जो ये वाला यहाँ पर जो सर्च कर रहे हैं ना अपन, हाँ की वेबसाइट में आ गए, हाँ तो ये इसको डिफॉल्ट रहेगा या तो अपन इसको लाना पड़ेगा? ये आपके उसमें वेबसाइट का जब लेआउट बनाएंगे आप, उस वक्त में पूछता हूँ ये क्या है, विजिट है, विजिट वेबसाइट के लेआउट में विजिट रहते हैं, तो ये एक विजिट है, तो विजिट में यहाँ पे इसके अंदर सेटअप में गए तो बताता। देखिए डैशबोर्ड, डैशबोर्ड के अंदर जो है अपियरेंस, अपियरेंस में हेडर फुटर विजिट्स, ये विजिट के अंदर जाएंगे आप तो कौन सी जगह क्या विजिट है बता रहा हूँ। ये जो है आपका प्राइमरी साइड बार, ये ऊपर जो दिख रहा ना अभी जो पूछ रहे थे ये कैसा आया, प्राइमरी सर्च में यहाँ पर मैं सर्च बोल के एक जो है कंपोनेंट डाला, तो ये सर्च कर रहे थे यहाँ पर सर्च करा, उसके बाद ये डाला रिसेंट पोस्ट, उसके बाद आर्चीव पर डाला, आर्चीव को चाहे तो आप यहाँ पे डिस्प्ले मंथ और ये करना है तो वो भी कर सकते, इसमें कैटेगरीज है। फिर उसके बाद में ये साइट का मेटा बोलते, इसमें आपको लॉगिन का जो एडमिन है और जो है लॉग आउट और इंट्रीज कमेंट्स फीडबैक और वर्डप्रेस का ये दिखाता। उसके बाद मैं इस पेज क्या करा, वर्डप्रेस के एडसेंस के अकाउंट के लिए छोड़ा स्पेस डिस्प्ले, उसके बाद में क्या करा मैं एक जो है ऑडियो डाला, मैं ऑडियो है ये यहाँ पर, Welcome to AdsManager.com, the world of advertisements. How to use AdsManager.com, a guide for beginners. AdsManager at www.adsmanager.com is your starting point for running ads on internet and social media messenger or audience network. The AdsManager at AdsManager.com is text to voice 6 software hai, usme jaake apna text dal denge, टेक्स्ट टू सॉफ्ट टॉक वॉइस टेक्स्ट टू स्पीच, अभी मैं टाइप कर रहा ना वो टाइप करके मैं उसमें डाल दिया। एग्जांपल यहाँ देखिए, ये स्टेप बाय स्टेप चीज़ें आपको आ जाती, टेक्स्ट टू वॉइस ऐसे जाइए, बहुत से सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। इसमें जाने के बाद में आप जो है ये एग्जाम्पल ये ले लेंगे, यहाँ पर आप यहाँ पर टेक्स्ट डाल देंगे, एग्जाम्पल वेलकम टू अनु, क्या थी आपके साइट का नाम, अनुस इंडिया, अनुस इंडिया वेबसाइट सर्विसेज हैदराबाद तेलंगाना स्टेट इंडिया। अब इसको जो है कन्वर्ट करना है आपको स्पीच में, तो स्पीच में यहाँ पर अलग अलग वॉइसेस है, अमेरिकन एक्सेंट, ब्रिटिश एक्सेंट, ऑस्ट्रेलियन, डिफरेंट डिफरेंट एक्सेंट है, जिसको भी एक को सेलेक्ट करेंगे, इसमें से आपको सुनना पड़ेगा पहले, ठीक है। आप अगर एग्जांपल इसको सुनेंगे, स्टैंडर्ड को ले लेते हैं पहले, कन्वर्ट टू स्पीच। वेलकम टू एनस इंडिया वेबसाइट सर्विसेज हैदराबाद t.s.india। ये दूसरा और एक देखिए आप, इसको निकाल देते हैं हटा के, इसको देखिए कन्वर्ट टू स्पीच। वेलकम टू एनस इंडिया वेबसाइट सर्विसेज हैदराबाद t.s.india। अब इसकी जगह मैं यहाँ पर वेलकम टू, क्या था आपका, माय डिजिटल वर्ल्ड, माय डिजिटल वर्ल्ड डॉट लाइव, डॉट तो नहीं पड़ता शायद, देखो अभी बता देता, डॉट लिखना पड़ता। वेलकम टू माय डिजिटल वर्ल्ड डॉट लाइव,
पढ़ लिया, बस नहीं पढ़ता तो dot लिखना। वो अलग अलग सिस्टम के अलग अलग सॉफ्टवेयर, किसी को कहीं डॉट है, डॉट सिर्फ उन्हें डॉट को छोड़ देके उन्हें आगे का पढ़ लेता, तो अपन dot लिखना और फोन नंबर है समझो 9989666 वो करेगा। कभी कभी बस ये पूरे सॉफ्टवेयर अब तो डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स के जरिए कर रहे हैं, तो बस सपोर्ट करते बस सपोर्ट नहीं करते। अब फ़ोन नंबर है, फ़ोन नंबर 9989666 ले तो 9 million से शुरू करता हूँ तो अब अरे ये क्या है बल्कि, तो उसमें क्या करना अपन 99 फिगर में इसमें अब टेक्स्ट में टाइप करना 99 तो उस तरह करना पड़ता है। कुछ भी नहीं, यहाँ पर सिंपल आपको सैंपल टेस्ट के लिए बता रहा हूँ मैं, अगर सेव कर लेना है तो ये इसको डाउनलोड कर दिया तो MP3 फॉर्मेट में आपके कंप्यूटर में डाउनलोड हो जाता। ये देखिए, अब ये देखिए वेलकम टू माय डिजिटल वर्ल्ड डॉट लाइव, ये अच्छा दिख रहा है एकदम। इसको देखिए बच्चे से बोलने लगेंगे वेलकम टू माय डिजिटल वर्ल्ड डॉट लाइव, ये देखिए ये देखिए Welcome to my digital world dot life. You matured man. ये देखिए. Welcome to my digital world dot life. थोड़ा सा different है. हर एक का different रहेगा इसमें. Welcome to my digital world dot live. इसमें text का बस जगह limit रहता. Welcome to my digital world dot live. ये पूरे free के. इसके बाद वाले प्रीमियम है। Welcome to my digital world dot live. इसे सफिशिएंट आपके लिए काफी है ये। इसके आगे Welcome to my digital world dot live. इसके बाद प्रो या प्रीमियम पेमेंट के साथ। अब ये जो वॉइस यू रिकॉर्डिंग बढ़ाना करना है। ये अच्छी आवाज है इसकी, इसको रिकॉर्ड कर ले के आप चाहे तो। Welcome to my digital world dot live. अब इस फाइल को सेव करें सपोज अब यहाँ। आगे देखिए आपके पास इतनी देर में आपके पास नीचे आ गई, ये आपके पास हमेशा अवेलेबल रहेगी। अब इसको आपके उसमें डालिए, मूवी में, वेबसाइट में डालिए और टेक्स्ट बढ़ाइए, यू कैन डू मेनी थिंग्स। ये स्टेप बाय स्टेप आपको इम्प्रूवमेंट और डेवलपमेंट चीज़ों का आगे होते रहेगा, ठीक है। तो ये बता रहा था मैं यहाँ पर इसके कंपोनेंट्स में, यहाँ पर ऑडियो डाला मैं, एक जो है एक ऑडियो डाला, उसके बाद फिर इमेज डाला, फिर ये एक हाइपरलिंक एडवर्टाइजिंग के तौर पर डाला, फिर ये डिजिटल मार्केटिंग का एक वीडियो डाला, इसको जस्ट कॉपी और पेस्ट कर दिया। अब सेकेंडरी साइड बार बोल के भी रहता, इसमें कोई चीज़ ऐड करना है तो ऐड कर सकते हैं, लेकिन नहीं डाला मैं, इसके नीचे आता हूँ। उसके बाद फुटर एरिया देखिए, फुटर एरिया में क्या करा मैं, ये चीज़ें डाला, इस तरह करके विजेट्स में आपकी वेबसाइट का जो लेआउट है उसको प्रॉपर तरीके से आप क्या करते हो उसको डिज़ाइन करते। आगे बात समझ में, तो यहाँ पर ये पूरा आपका डैशबोर्ड में पूरा कंट्रोल रहेगा, हर चीज़ रहेगी। डैशबोर्ड में जाएंगे यहाँ पे, अब इस पर कुछ भी आपको नाम चेंज करना है, कस्टमाइज़ करना है तो हर चीज़ कस्टमाइज़ कर सकते, उसका टेक्स्ट, उसका थीम, उसको और मज़ीद कुछ करना है, वेबसाइट की आइडेंटिटी चेंज करना है तो वो सब चीज़ें यहाँ पे इसके अंदर स्टेप बाई स्टेप। साइड आइडेंटिटी में देखिए आप, मैं इसका ये एडवर्टाइजमेंट ये रखा, ये परसों ही बदले थे अपन, याद होगा आपको फेविकॉन जो है, पहले ये दूसरा ऐसा था लेकिन ये कलर बहुत अच्छा लग रहा पढ़ने में, पूरा इमेज भी क्लियर नज़र आता, तो मैं बोला ठीक है ये रहने दो, और ये अपने आप घूमते रहते एक के बाद एक, ये ऊपर वाले हाँ ये जो है ना ये डिफरेंट डिफरेंट इसमें आते रहते। तो इस तरह करके अपना डिजिटल मार्केटिंग का आपका पूरा काम जो है डेवलप होते रहता। सो आज के लिए अपन स्टॉप कर देते हैं, रिकॉर्ड हो गया पूरा, ये विल स्टॉप इट, नहीं ये मैं सबको शेयर नहीं कर रहा हूँ।